psychic effect and sometimes to avoid the discomfort of its absence. Commonly used substance: alcohol, opiates, cannabis, cocaine, amphetamines, hallucinogens, phencyclidine, sedative and hypnotics, barbiturates, inhalants, volatile solvents, nicotine, de-addiction. The general intent is to enable the patients to cease substance abuse. मैम आपका वॉइस वॉइस नहीं आ रहा. हेलो, क्लियर आ रही है मैम? क्लियर है, आ गई. तमोगुण प्रधानम च यथा मर्थम सुरादिकम. ओके. अल्कोहल, द टर्म अल्कोहल ओरिजिनली रेफर्स टू एथेनॉल, द प्रीडोमिनेंट अल्कोहल इन अल्कोहलिक बेवरेजेस. इट इज क्लास्ड एज ए सीएनएस डिप्रेसेंट. अल्कोहलिज्म इन इंडिया, अबाउट 30% ऑफ इंडियन कंज्यूम्स अल्कोहल रेगुलरली. एंड इंडिविजुअल कंजम्पशन ऑफ अल्कोहल पर ईयर इन इंडिया इज 4.3 लीटर्स. One death every 96 minutes occur in India due to alcohol. Supreme Court has banned the sale of alcohol within 500 meters of National Highway. The National Council on Alcohol and Drug Dependency and the American Society of Addiction Medicine define alcoholism as a primary chronic disease characterized by impaired control over drinking, preoccupation with the drug alcohol, use of alcohol despite adverse consequences, and distortion in thinking. Consequences of drug use. इसके क्या क्या दुष्परिणाम हो सकते हैं? Health related, family related, social, occupational, financial and legal. Cause and risk factors, genetic factors. It runs in families. Children of alcoholics consume 4 times more than the children of non-alcoholic. So, if father is alcoholic, children are having greater risk. Psychological, poor stress management skills, loneliness, desire to escape from reality, a sense of adventure, pleasure seeking. Emotionally immature, need for praise and appreciation. Low frustration tolerance, feeling of inadequacy, psychological trauma during childhood as disturbed parent-child relationship. Inferiority, low self-esteem, poor impulse control. Disorders like depression, anxiety, phobia are prone to consume as an escape. Personality disorders, persons who have harsh superego and who are self-puncture turn to alcoholics to diminish their stress. Childhood history of antisocial personality disorder. Social factors, overcrowding, influence of bad company, cinemas, literature, peer pressure, urbanization, religious reasons, unemployment. Poor social support, fashion, a sign of modernity, social inadequacy, isolation. Some setting as colleges and military setting where alcohol is considered as a status symbol. To forget miseries and problems of life, unhealthy environment, sudden loss in property or close ones. Parental disharmony, occupational, heavy vehicle drivers, neighbors, manual workers, physical exertion, or hard physical labor.
इकोनॉमिक कॉजेज पॉवर्टी अनएम्प्लॉयमेंट प्रोफेशंस लाइक पोएट्स पेंटर्स वेटर्स जर्नलिस्ट कमर्शियल म्यूजिशियन रिपोर्टर्स आर एट ग्रेटर रिस्क. अल्कोहल कॉन्टेंट्स एंड बेवरेजेस स्प्रिट 35 to 50%, wine 10 to 15%, champagne 10 to 13%, beer 4.8%. People take drug in the first place. First time किसी भी नशे का अगर प्रयोग करते हैं तो उसमें काफी feel good, feel better. मतलब ऐसा लगता है. एक movie आई थी तो उसमें कौन सी movie है मुझे ध्यान नहीं है, लेकिन उसमें शुरू में जब drugs का लेते हैं तो उसको लगता है जैसे स्वर्ग में पहुंच गए हैं, इस तरह की अनुभूति होती है. और लोगों को एंजाइटी और डिप्रेशन मतलब ये उनका काम हो जाता है. तो फर्स्ट टाइम पे जो लेते हैं उनको काफी अच्छा लगता है, तो उसी से वो धीरे धीरे एडिक्ट हो जाते हैं. फिर मद की अवस्थाएं हैं. प्रथम मद जो होता है उसमें प्रथम मद में प्रहर्षण प्रीतिकरम प्रीतिकरम पानान गुण दर्शकम. मतलब प्रथम मद में उसको काफी अच्छा लगता है, आनंद की अनुभूति होती है. अन्न और पान के गुणों का दर्शक होता है, अर्थात जिस प्रकार का अन्न मनुष्य सेवन करता है उस अन्न पान का गुण और शरीर पर प्रत्यक्ष रूप से दिखाई पड़ता है. उसकी जो गाने बजाने में गीत गाने में हंसी मजाक में उसकी कथा वार्ता में उसकी प्रवृत्ति बढ़ जाती है, उसे अच्छा लगता है. बुद्धि स्मृति को नष्ट नहीं करता और इंद्रियों की जो ग्रहण है उसमें असमर्थ नहीं करता. मतलब इंद्रियों की विषय ग्रहण शक्ति है वो प्रॉपर रहती है और जो उसकी अवस्था है उस समय ओज का विकास नहीं होता है. मतलब हृदय का प्रतिबोधन रहता है, इंद्रियां पूरी तरह से मतलब मध्यम मद होता है उसमें जो है उस अवस्था में शरीर में उत्पत्ति जो है वो नष्ट हो जाती है और फिर बार बार जैसा नहीं रहता, अस्थिर रहता है, अनर्थक वचनों को कहता है और उसको चक्कर भी हो जाती है और नहीं भी होती है. तो इस तरह से कभी उचित वार्तालाप करता है कभी अनुचित वार्तालाप करता है. तो मध्यम मद में सॉरी फॉर डिस्टर्बेंस, शायद हमारा कनेक्शन मैम के साथ हट गया है. हम उसको रीकनेक्ट करके इसको फिर से स्टार्ट कर रहे हैं.
मैम हमारे साथ रीकनेक्ट हो गए। मैम कैन वी स्टार्ट अगेन? मैम कैन वी स्टार्ट अगेन? ओके मदम प्राप्य भगनाथ एवं निष्क्रियम मदबोहा ब्रह्मना समय। तीसरे मत की अवस्था में प्राप्त मनुष्य जो होता है वो कटी हुई लकड़ी के समान क्रिया रहित हो जाता है, अर्थात मूर्छित होकर गिर पड़ता है। मद मोह से उसका मन आच्छादित रहता है। यह व्यक्ति ऐसा बताया आचार्यों ने कि जीते हुए भी मरे के समान हो जाता है। और ओश की अवस्था इसमें होती है कि ओश का विघात पूरी तरह से इसमें हो जाता है। स्टेज ऑफ एल्कोहल इंटॉक्सिकेशन, स्टेज ऑफ एक्साइटमेंट बीएसी लेवल इसमें होता है 3200 mg/cent। स्टेज ऑफ इनकोऑर्डिनेशन बीएसी लेवल 100-200 mg/cent। स्टेज ऑफ नार्कोसिस मोर देन 300 mg बीएसी लेवल होता है इसमें। फिर है कि मदात्य, जब तीन जो मद की तीन अवस्थाएं हैं उसी के बाद जो है मदात्य की उत्पत्ति होती है तृतीय अवस्था के बाद में, उसमें जो इसकी प्राप्ति हम कैसे उत्पत्ति हो सकती है उसको बता सकते हैं कि एक्सेसिव इंटेक ऑफ और दोष पूर्वक आहार विहार को करने से त्रिदोष प्रकोप होता है, रस रक्त अन्न व श्रोतु अवरोध, फिर शोक, देन मदात्य उत्पत्ति। इसी तरह से ओज गुण नाश, हृदय दुष्टि, मनोवय दुष्टि और मदात्य की उत्पत्ति होती है। फिर इसके संप्राप्ति घटक क्या क्या हो सकते हैं? दोष है, त्रिदोष, धातु, रसादि धातु, स्पेशली रस और रक्त, मानसिक दोष, रज और तम, श्रोतस है, मनोवय, रसादि, सर्व श्रोतस, सत्व इसमें अवर रहता है, मूल स्थान इसका हृदय बताया आचार्यों ने। फिर हम जब अचानक से मध्य लेते हैं और उसको छोड़ते हैं तो उसमें जो ध्वंसक और विक्षय दो जो है वो उत्पत्ति होती है उनकी। ध्वंसक है उसमें जो लक्षण होंगे श्लेष्म प्रसेक, कंठास्य शोष, शब्द असहिष्णुता, तंद्रा और निद्राति योग। विक्षय में हृदय कंठ रोग, सम्मोह, छर्दी, आंग्रुजा, ज्वर और तृष्णा, ये लक्षण होते हैं। उसके बाद है साइन एंड सिम्टम्स ऑफ मदात्य इन जनरल। जैसा कि आप सभी ने पढ़ रखा है कि क्या क्या इसके साइन और सिम्टम्स हो सकते हैं कि शरीर में बहुत ज्यादा वेदना होती है, हृदय में व्यथा होती है, शीत और उष्ण के लक्षण होते हैं, ज्वर उत्पन्न हो जाता है, कास, श्वास, बहुत सारे लक्षण उत्पन्न होते हैं। फिर है हाउ एल्कोहल अटैक्स द ब्रेन, ब्रेन पे इसका कैसे प्रभाव पड़ता है। फर्स्ट एल्कोहल अफेक्ट द फोर ब्रेन एंड assaults motor coordination and decision making. Then alcohol knocks out the midbrain and you lose control over emotions and increase chances of a blackout. Finally, alcohol batters the brain stem as in affect heart rate, body temperature, appetite and consciousness. A dangerous and potentially fatal condition. Fatal dose. Logically, there is no specific fatal dose. It is the blood alcohol concentration that specify the lethal dose. More than 350 mg
person. Fatal dose vary from person to person. Systemic effect of chronic alcoholism. Physical, lack of personal hygiene, gastroenteritis, wasting, loss of appetite, neuropathy, sterility, impotency, cirrhosis, fatty changes in heart and liver, tremors, insomnia, intermittent infection, mental loss of memory, and impaired power of judgment. Moral, it manifests as crime, domestic violence, suicides. Withdrawal symptoms. Any rapid decrease in the amount of alcohol content in the blood will produce withdrawal symptoms. Simple withdrawal symptoms, mild tremors, nausea and vomiting, weakness, irritability, insomnia, anxiety, tachycardia, hypertension, impaired attention. Delirium tremors. The term means trembling madness, means pagalpan mein kaapta hua dikhai deta hai. It occurs within 2-4 days of complete or significant abstinences from heavy alcohol drinking, a severe form of withdrawal that involves sudden and severe mental or neurological changes. Manifestation, mental status changes, mood changes, confusion, disorientation in the time and place, psychomotor agitation, restlessness, excitement, decreased attention span, irritability, disorderly behavior, clouding of consciousness, altered sensorium. Alcoholic paranoid. It occurs in chronic alcoholics characterized by suspicious nature, decreased sexual potency, and other paranoid features. Alcoholic hallucination. It develops after an attack of delirium, tremors, auditory and visual hallucination, delusions of perspicuity, and reference are common. Capacity for social adjustment is retained. Dementia. It develops slowly. Signs include tremors, indistinct speech, mild euphoria, etc. Wernicke encephalopathy. It is a syndrome characterized by ataxia, ophthalmoplegia, confusion, and impairment of short-term memory. Korsakoff syndrome. This is a brain disorder caused by the lack of thiamine. Diagnosis. सबसे पहले पेशेंट जब आता है तो उसको डायग्नोस्टिक जो पैरामीटर्स हैं हम कैसे कर सकते हैं उसमें है फिंगर नोज टेस्ट, स्ट्रेट लाइन टेस्ट, ब्रीथ एलाइजर टेस्ट, वॉक एंड टर्न टेस्ट, निस्टिग्मस टेस्ट, वन लेग स्टैंड टेस्ट, रोमबर्ग टेस्ट. स्क्रीनिंग केस क्वेश्चनरी. केस क्वेश्चनरी के थ्रू हम उसकी स्क्रीनिंग करते हैं. तो उसमें केस क्वेश्चनरी में है कट डाउन, एनॉयड, गिल्टी और आई ओपनर. मतलब आप जो है आपको कैसा फील होता है, आपने कभी सोचा है उसको बंद करने के लिए, या लोग आपको कहते हैं तो क्या आप उससे परेशान हो जाते हैं, या मॉर्निंग में जब आप उठते हैं तो आपको क्या सिर भारी लगता है. तो इस तरह से हमने जो है केस क्वेश्चनरी है उसके थ्रू उसको क्वेश्चन पूछते हैं. फिर विड्रॉल असेसमेंट के लिए एक जो हमने है सिवा स्कोर है, तो उसको हमने उसके थ्रू हम उसको करते हैं कि किस तरह से पेशेंट में जो है कि क्या स्कोर है उसका, कि नौजिया वॉमिटिंग है तो मतलब क्या स्कोर है, ट्रेमर्स हैं और एंजाइटी, एजिटेशन और हेडक, विजुअल कोऑर्डिनेशन है, ऑडिटरी है, तो ये सारी चीज को हम है एक सिवा स्कोर है उसके थ्रू हम देखते हैं. फिर जो एलोपैथी में ट्रीटमेंट है वो तो खैर हम यूज नहीं कर सकते, पर एक जानकारी के लिए हमें पता होना चाहिए कि वो लोग इसके लिए क्या यूज करते हैं. तो उसमें जो होता है मेन ड्रग जो है डाइसल्फेराम है, तो वो उसको यूज करते हैं. तो आपको पता ही होगा कि डाइसल्फेराम है उसके साइड इफेक्ट्स क्या होते हैं.
तो वो जो साइड इफेक्ट होते हैं तो उसमें प्रोजेक्टाइल वॉमिटिंग होती है, आईज रेड हो जाती हैं, बीपी भी बढ़ सकता है, लेकिन हम इस तरह का ट्रीटमेंट नहीं करते हैं। और मेट्रोनिडाजोल है, उसका भी रिएक्शन होता है बॉडी पे, और बाद में वो विटामिन्स देते हैं, थायमिन देते हैं, डाइजीपाम देते हैं। तो ये उनकी एक पैड ड्रग्स हैं कि जो अपनी उनकी डी एडिक्शन जो यूनिट होती है वो उसमें प्रिस्क्राइब करते हैं। लेकिन जो हम करते हैं वो इसमें से कोई भी चीज़ नहीं है, क्योंकि इनके इतने साइड इफेक्ट हैं कि एक बार छोड़ तो देता है, और अगर हम डाइजीपाम वगैरह नींद के लिए देते हैं तो वो बस वही है कि नींद में पड़ा हुआ है, 1-2 महीने हैं कि लगता है छूट गया, जब उसको वहां से डिस्चार्ज कर देते हैं वापस उसकी वही कंडीशन हो जाती है। लेकिन जो हम करते हैं वो इससे थोड़ा अलग होता है। एनआईए में जो है डी एडिक्शन यूनिट की शुरुआत हमने की थी 2016 में, तो तब से लेके अब तक जो है इसमें कंटिन्यूटी में काफी पेशेंट आ रहे हैं, और हमने इसके लिए अलग अलग ब्रोशर्स वगैरह बनवाए हुए हैं कि किस तरह से इसके लिए प्रचार प्रसार किया जाए। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ आयुर्वेदा हैज टेकन एन इनिशिएटिव टू स्टार्ट डी एडिक्शन यूनिट डिपार्टमेंट ऑफ अगर तंत्र सक्सेसफुली रनिंग डी एडिक्शन यूनिट फॉलोइंग ऑल एसओपीज एंड प्रोवाइडिंग प्रॉपर ट्रीटमेंट फॉर डी एडिक्शन ऑफ डिफरेंट वेराइटीज ऑफ ड्रग्स। इस तरह से हमने डी एडिक्शन यूनिट में एक अलग से परफॉर्मा तैयार किया हुआ है पेशेंट के लिए, कि ताकि हम उसमें जो हमसे रिलेटेड जो पेशेंट आते हैं उनको है, जैसे नाम है, सेक्स है, वो तो नॉर्मल है पूछते हैं, उसके अलावा हमने एज, कब से आपने उसको लेना शुरू किया है और किस एज से आपने उसको जो है एक्सेसिव लेना शुरू किया है, तो ये सारा जो है उसको एक स्पेसिफाई किया है, अलग से परफॉर्मा बनाया हुआ है। इसी तरह से उनकी परीक्षा है, श्रोतस परीक्षा है, सिस्टमेटिक एग्जामिनेशन है, ये सब करने के बाद हम उसको लैब इन्वेस्टिगेशन कराते हैं। तो लैब इन्वेस्टिगेशन जो कराते हैं बिफोर, फॉलोइंग स्टेप्स अडॉप्टेड फॉर डी एडिक्शन ट्रीटमेंट ऑफ ड्रग एडिक्टेड पर्सन जो है उसके लिए हम क्या क्या स्टेप्स होते हैं हमारे यूनिट में, रजिस्ट्रेशन, कंसल्टेशन, इवैल्यूएशन, ट्रीटमेंट प्लानिंग, काउंसलिंग एंड मॉनिटरिंग। इस तरह से ये फ्लो चार्ट है, इसमें ओपीडी लेवल पे और आईपीडी लेवल पे हम दोनों तरह से पेशेंट देखते हैं। तो सबसे पहले उसका रजिस्ट्रेशन होता है, फिर बाद में हमारी यूनिट में आने के बाद असेसमेंट, फिजिकल और सिस्टमिक एग्जामिनेशन, देन इन्वेस्टिगेशन, फिर डायग्नोस होता है कि किस तरह की नशे का वो सेवन करता है, कि ओपियम एडिक्शन है, कि कोकेन है, उसी के डेरिवेटिव्स जो हैं, या फिर कोडीन है, या कई बार होता है कि डाइजीपाम का एडिक्शन है, ट्रेमाडोल ले रहा है, मतलब ड्रग एडिक्शन अलग अलग है, फिर डायग्नोस होता है, देन ट्रीटमेंट डिसाइड करते हैं। उसमें ट्रीटमेंट में मेडिकेशन है, काउंसलिंग, और काउंसलिंग भी दो तरह से है, इंडिविजुअल काउंसलिंग करते हैं और फिर फैमिली की काउंसलिंग करते हैं। इसमें काउंसलिंग का बहुत बड़ा रोल है। डायग्नोसिस, द आयुर्वेदिक वे ऑफ डायग्नोसिस इन्वॉल्व्स डिटेल्ड अंडरस्टैंडिंग ऑफ द इंडिविजुअल्स कैरेक्टराइज्ड हैबिट्स, स्लीप पैटर्न्स, बॉडी टाइप एंड हेरिडिटरी ट्रेट्स एज ए फर्स्ट स्टेप, त्रिविध परीक्षण इंक्लूडिंग विजुअल ऑब्जर्वेशन, टैक्टाइल परसेप्शन एंड क्वेश्चनिंग व्हिच इज यूनिक एंड हेल्प टू गिव स्पेसिफिक डायग्नोसिस एंड सीवियरिटी ऑफ एडिक्शन। दिस इज फॉलोड बाय अंडरस्टैंडिंग ऑफ त्रिदोष विद इन एन इंडिविजुअल, डायग्नोसिस मे ऑल्सो इंक्लूड क्लिनिकल टेस्ट, अदर टेक्निक्स यूज फॉर डायग्नोसिस इन आयुर्वेदा आर एग्जामिन ऑफ टंग, नेल्स, आईज, डायग्नोसिस एंड डायग्नोसिंग द पल्स, दीज प्रोवाइड वाइटल क्लूज अबाउट नेचर एंड टेंडेंसीज ऑफ द इंडिविजुअल। काउंसलिंग, ऑल द पेशेंट्स एंड देयर अटेंडेंट असिस्ट बाय द ट्रेन डॉक्टर शुड रिसीव काउंसलिंग, साइकोलॉजिकल इंटरवेंशन एज पर क्लिनिकल नीड्स। इंडिविजुअल काउंसलिंग ऑफन फोकस ऑन रिड्यूसिंग और स्टॉपिंग सबस्टांस यूज। पेशेंट्स काउंसलिंग इज डन बाय शोइंग द साइड इफेक्ट ऑफ ड्रग इनटेक इन द मोर ऑफ वीडियो इमेजेस थ्रू लैपटॉप। इसमें जो है हम काउंसलिंग में सबसे पहले तो उसको समझाते हैं पेशेंट को कि
कि किस तरह से आपको जो हम आईपीडी में एडमिट कर रहे हैं किस तरह से रहना है किस तरह से नहीं रहना है, और उसको वीडियो और फोटो के थ्रू लैपटॉप या कंप्यूटर के थ्रू हम उसको बहुत सारे फोटोज दिखाते हैं और उसको सोशल फिजिकल उसको मेंटली मतलब किस तरह से उसका जो है उसको नुकसान हो सकता है वो काउंसलिंग के थ्रू बताते हैं, और जो है इमेजेस बताते हैं उसमें कि जो नॉर्मल लीवर है वो क्या कंडीशन है, और आपने ड्रिंक करने के बाद या जो ओपियम और टोबैको वगैरह ले रहे हैं उसके बाद लीवर की क्या कंडीशन है, या जो माउथ है आपके जो है उसमें किस तरह से अल्सर हो रहे हैं और पहले उसकी क्या स्थिति थी, और इसी तरह से किडनी की क्या पोजीशन है और बाद में उसको लेने के बाद किस तरह की हो जाती है। तो उसको मेंटली पूरी तरह प्रिपेयर करते हैं और उसको बताते हैं कि किस तरह से इसका फायदा है और क्या नुकसान है। तो इस तरह इसमें काउंसलिंग का बहुत बड़ा रोल है। चिकित्सा सूत्र सर्वमदात्यम विद्या त्रिदोषम अधिकम तुयम, सभी को पता है आपको कि त्रिदोष जज होता है जो मदात्य है उसमें कफ की जो है प्रधानता होती है, तो कफ स्थान के अनुसार उसकी चिकित्सा करनी चाहिए। अगर उसमें दोष जिस दोष की अधिकता है फिर उसकी चिकित्सा करें, अदरवाइज कफ फिर वात और फिर पित्त के अनुसार उसकी चिकित्सा करनी चाहिए। आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट फॉर एडिक्शन इंक्लूड्स काउंसलिंग एंड रूटिंग द कॉज ऑफ एडिक्शन, काउंसलिंग फॉर री एडिक्शन बैलेंसिंग द एग्रीवेटेड दोष at the body mind level, improving metabolism, strengthening the immune system, detoxification, resuation. The treatment modalities include panchkarma, external therapies, internal medication, activities, advice of food and lifestyle changes. Various upakram of de-addiction, matlab iske liye sabse pehle jo hai ki kafi sare jo upakram hai panchkarma ka. Hello, awaaz aa rahi hai aapko? हेलो आ रही है मैम, वॉइस है क्लियर। तो इसके लिए काफी सारे हम उपक्रमों का पंचकर्म से भी जो सहायता लेके हम उनकी यूनिट में भी पेशेंट को जो है हम भेजते हैं, और अपने यहाँ भी हमने स्पेशली शिरोधारा और जो अभ्यंग की व्यवस्था हमने अपनी यूनिट में भी कर रखी है। तो उसके लिए हम स्नेहन स्वेदन इस तरह का प्रयोग करते हैं। अभ्यंग के लिए हम बला तिल अश्वगंधा और इसी तरह महानारायण तेल, या फिर आप जिस स्टेट में रहते हैं वहाँ जो ऑयल यूज करते हैं उसको उपयोग में ले सकते हैं। तो इसमें ये वातग्न है, वेदना शामक है, एंजाइटी और इंसोमनिया में इसके बहुत अच्छे रिजल्ट हैं। इसी तरह वमन का प्रयोग पेशेंट टू पेशेंट करता है वेरी कि हमको वमन करवाना है कि नहीं करवाना है। तो वमन के लिए हम मदन फल, यष्टी मधु और सैंधव लवण का प्रयोग करते हैं। इसका भी इंडिकेशन आप सभी को पता है कि कफग्न है और हेल्प इन इंक्रीजिंग एपेटाइट। विरेचन है, इसमें त्रिव्रत अवले, तरुणी कुसुमाकर, कुटकी, निशोथ, या आप जो यूज करते हैं आरोग्यवर्धनी वगैरह, तो विरेचन के लिए प्रयोग कर सकते हैं। ये भी पित्त शामन है और कॉन्स्टिपेशन को दूर करता है। नस्य हेल्प टू रिड्यूस स्ट्रेस, इम्प्रूव मेंटल हेल्थ, इसमें आप अलग अलग ऑयल्स का प्रयोग कर सकते हैं। अणु तेल है, जटामांसी तेल है, षडबिंदु तेल है, हमने एक दो थीसिस भी इसमें करवाई है। जैसे जटामांसी तेल है, इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट रहा है निद्रा के लिए, और मेन प्रॉब्लम जो होती है एडिक्टेड पेशेंट की वो होती है कि निद्रा नाश। तो अगर उसको नींद प्रॉपर आ जाती है और वेदना का शमन हो जाता है तो समझो उसकी आधी प्रॉब्लम दूर हो गई। तो इसलिए नस्य का भी बहुत बड़ा रोल है। देन बस्ती, उसमें योग बस्ती, उसमें आप निरु बस्ती, अनुवासन बस्ती जो है उसमें दशमूल तेल या जो भी आप सहचर तेल है उसके द्वारा बस्ती का प्रयोग कर सकते हैं। वो भी वातग्न है और कॉन्स्टिपेशन दूर करती है और एब्डोमिनल जो प्रॉब्लम है उसको दूर करती है। शिरोधारा के लिए है चंदन बला, लाक्षादी तेल, दशमूल क्वाथ, ब्राह्मी क्वाथ, तक्र, मिल्क। इससे आप किसी भी चीज से तो पेशेंट की जो है कि अगर उसको की कोई प्रतीक्षाएं है कि नहीं है, अगर है तो उसको कुछ दिन बाद करानी है, तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स है उसके अकॉर्डिंग। अगर क्षय है उसको मतलब ऐसा है कि वात की वृद्धि है उसमें, तो अश्वगंधा तेल का प्रयोग कर सकते हैं। अगर पित्त है तो चंदनमला लाक्षादी तेल का प्रयोग कर सकते हैं। ये आप युक्ति से काम ले सकते हैं कि आपको कौन से दवा का प्रयोग कराना है। एंजाइटी और इंसोमनिया में भी कई बार तो पेशेंट को ऐसा देखा है कि आप शिरोधारा कर रहे हैं और उसके साथ ही उसको नींद आ गई है, तो इसका भी काफी इफेक्ट होता है।
शिरो पिचू का भी वही रोल है कि ब्राह्मी और दशमूल बला तेल से जैसे भी आप चाहें वो उससे उसका प्रयोग कर सकते हैं। पादाभ्यंग, इसकी निद्रा के लिए बहुत ही उपयोगिता है। कई बार होता है कि आप पंचकर्म में नहीं जा पाता है, पेशेंट वहीं पे रह रहा है कि काफी वीकनेस है उसको, तो रात के समय उसको 3 या 5 मिनट के लिए अगर पादाभ्यंग कर दिया जाए, अगर आपको वात शामक तेल है या जो भी है तो ठीक है, अदरवाइज कोई ऑयल नहीं है तो तिल तेल, सरसों का तेल है उसके द्वारा भी आप पादाभ्यंग करते हैं तो काफी रिलीफ मिलता है। और उसको देखेंगे, पेशेंट को पूछेंगे तो उसकी निद्रा जो अगर वो 5 बजे आंख खुल जाती थी, उसकी 6 या 7 बजे आंख खुलेगी। तो इसका काफी इफेक्ट है और इस पर भी काफी स्टडीज हो चुकी हैं। तो ये एंजाइटी और इंसोमनिया में इसका काफी रोल है। इसी तरह अगर टोबैको एडिक्शन है, पेशेंट आपके पास आता है तो जो म्यूकस मेम्ब्रेन है तो उसमें अल्सर्स वगैरह हो जाते हैं, तो उसमें आपका इरिमिडाजोल, ट्रिफ्लाक्वाथ, तो उससे जो है कि वहाँ की जो है ये व्रण रोधक है, शोथर है, रिड्यूस फाइब्रोसिस ऑफ म्यूकस ऑफ ओरल कैविटी, तो उससे उसका काफी इफेक्ट होता है। इसी तरह कवल है, कवल का भी आप प्रयोग करा सकते हैं, तो ये भी फाइब्रोसिस और म्यूकस और ओरल कैविटी है उसमें इसका उपयोग जो करेंगे वो काफी इसमें जो है उपयोगी रहेगा। तो इन दोनों का भी जो है टबैको एडिक्शन है, तंबाकू वाले में इसका प्रयोग करते हैं। पादांशिक क्रम, आयुर्वेद हैज सजेस्टेड पादांशिक क्रम टू अवॉइड द हार्मफुल इफेक्ट ड्यू टू सडन विथड्रॉल ऑफ सात्विक सब्सटेंस। पादांशिक क्रम का प्रयोग भी आचार्य ने बताया है, लेकिन जो हम हैं आईपीडी लेवल पे उसमें हम पादांशिक क्रम का प्रयोग नहीं करते हैं, क्योंकि अब अगर कोई बियर लेता है, कोई जो भी वाइन लेता है, तो हम उसको अवेलेबल नहीं कराते हैं। इस तरह की प्रथा हमने अपनी यूनिट में नहीं डाली है। उसमें सीधा हम उसको जो अगर बियर, अल्कोहल या कुछ जो ले रहा है तो उसकी जगह हम आसावरिष्ठ का प्रयोग करते हैं। उसकी मात्रा जो है हम उसमें ज्यादा रखते हैं, 40 ml, 50 ml तक उसकी मात्रा बढ़ा सकते हैं, लेकिन हम आईपीडी लेवल पे पादांशिक क्रम का प्रयोग नहीं करते हैं। लेकिन अगर ओपीडी लेवल पे कोई लेना चाहता है तो उसको हम उस चीज को बता सकते हैं, लेकिन हम अपने हॉस्पिटल में ऐसा नहीं करते हैं। हाँ, टोबैको एडिक्शन होता है उसके लिए हम पादांशिक क्रम का प्रयोग ओपीडी लेवल पे भी बताते हैं कि अगर जैसे वो 6 पैकेट्स ले रहा है, 4 पैकेट्स ले रहा है, तो उसको धीरे धीरे रिड्यूस करना है, आपको 4 पैकेट लेने हैं, 3 लेने हैं, फिर धीरे धीरे करके जब 1 रह जाता है उसमें भी 1 पैकेट को सारे दिन में खत्म करना है। इस तरह से हम उसको बताते हैं और उसकी जगह हम दूसरी चीज बताते हैं, तो उसकी जगह आप ये लीजिए, तो उसका प्रभाव बहुत अच्छा पड़ता है। पाचन ड्रग्स, इन मोस्ट ऑफ पेशेंट्स ऑफ वेरियस ड्रग एडिक्शन अग्नि is corrected by medicine having deepened pachan property. There are different herbal combinations that help in digesting and digesting. तो कोई भी चिकित्सा करने पर सबसे पहले जो है हमें दीपन पाचन करना जरूरी है। जब अग्नि ही ठीक नहीं होगी तो हम क्या चिकित्सा करेंगे, तो सबसे पहले दीपन पाचन औषधियों का प्रयोग करते हैं। तो उसमें अजमोदादि चूर्ण, लवण भास्कर, संजीवनी वटी, पंचकोल चूर्ण, तो इससे जब अग्नि प्रॉपर हो जाती है तो उसके बाद कोई भी चिकित्सा दी जाती है तो वो काम करती है। अब सिंगल हर्ब्स का, हम कौन कौन सी हर्ब्स का जो प्रयोग करते हैं उसमें है ब्राह्मी, इसको सीएनएस रिलैक्सेशन बताया है, ये एंटी क्रेविंग भी है, यूजफुल इन अल्कोहल इंड्यूस अल्सर्स, उसके लिए ये काफी यूजफुल है। इसी तरह अश्वगंधा एंजोलाइटिक एंटी डिप्रेसेंट एंटी क्रेविंग प्रॉपर्टी है, इसकी जो लीफ है हिपेटो प्रोटेक्टिव है, रूट एंटी स्ट्रेस एक्टिविटी है, तो अश्वगंधा और ब्राह्मी का भी हम बहुतायत से प्रयोग करते हैं। जटामांसी इंसोमनिया डिस्टर्ब मेंटल स्टेट हाइपर एक्टिविटी रेस्टलेसनेस और एग्रेसिवनेस, इसको ये जटामांसी कम करती है। इसका जो हमने ऑयल भी बनवाया था एक जो पीजी स्कॉलर के उसमें एक जो थीसिस थी उसके लिए इसका प्रयोग किया था, काफी रिजल्ट अच्छे हैं उसमें। टंक पुष्प सिरप एंजोलाइटिक एंड सीएनएस डिप्रेसेंट। भृंगराज हेपेटो प्रोटेक्टिव है, लीवर सेल रीजनरेशन है, इम्यूनो एक्टिव प्रॉपर्टी है इसकी। और कुष्मांड, इसको भी ट्रंकलाइजिंग एक्टिविटी है, माइल्ड सीएनएस डिप्रेसेंट है, बेस्ट मेथ आहार है इसको, जो पथ्य आहार में भी
पुष्पांड का प्रयोग हम करते हैं। मंडूकपर्णी सेडेटिव, रुचि है हेपेटोप्रोटेक्टिव, विदारी कण चूर्ण के काफी अच्छे रिजल्ट है। इस पे भी हमारी एक थीसिस हो चुकी है, विदारी कण रिड्यूसिंग अल्कोहल कंजम्पशन ड्यू टू इट्स एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी, इट फाइट्स अगेंस्ट द फ्री रेडिकल्स व्हिच प्रिवेंट सेल डैमेज, इट आल्सो हेल्प्स टू इंक्रीज ओज एंड आल्सो बैलेंस द एग्रीवेटेड डोज बिकॉज ऑफ इट्स रसायन इन वाट विद बैलेंसिंग प्रॉपर्टी। शतावरी, इट इम्प्रूव कंसंट्रेशन, इंक्रीज ओज एंड फंक्शनल एबिलिटी। तगर, यूजफुल इन मैनेजिंग इंसोम्निया, इट रिड्यूस द एक्टिविटी ऑफ इट्स मेकैनिकल दैट इंड्यूस स्लीप। शंख पुष्पी, रिड्यूस अल्कोहल विथड्रॉल एंजाइटी। ये सिंगल हब्स से जो हम अपनी आईपी। मैम आपकी वॉइस बहुत कम हो गई है। वॉइस कम हो गई है जी? अच्छा, थोड़ा नेट की प्रॉब्लम थी, दोबारा शेयर करना पड़ेगा। हेलो। हाँ मैम, वॉइस आ तो रही है पर बहुत लो है। अच्छा, लो आ रही है बस, थोड़ा ये नेट की प्रॉब्लम है। आ तो रही है। आ रही है ना, थोड़ी और हाँ तेज जी, अब आ रही है मैम। ये जो थे ये सिंगल हब से, अब है कि कंपाउंड हम क्या, जो प्रिपरेशंस है हमारी हम क्या यूज करते हैं, उसमें है खजूर आदि मंत्र, इसका प्रयोग हम बहुत ज्यादा करते हैं। इसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो जैसा कि अभी बताया कि एलोपैथिक जो ट्रीटमेंट है उसमें वो थाइमिन है, तो हमारा ये जो थाइमिन की कमी को ये पूरा पूरी तरह से पूरा करता है खजूर आदि मंत्र। इसमें खजूर, मुनक्का, आमल की दाढ़ी, ऐसे बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि थाइमिन की कमी को पूरा करते हैं और अल्कोहल विथड्रॉल में इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है। इसी तरह है मृदुकादि कषाय और द्राक्षारिष्ट, तो ये द्राक्षारिष्ट वगैरह जो है इसका भी है कि अल्कोहल डिपेंडेंस और विड्रॉल में प्रयोग करते हैं। और जो मैंने बताया था आपको कि द्राक्षारिष्ट और अश्वगंधा रिष्ट जो है हम अधिक मात्रा में अल्कोहल को छुड़वा के और उसी मात्रा को हम ज्यादा रूप में प्रयोग में करते हैं, तो पेशेंट को अल्कोहल मतलब जैसा तो नहीं लगता लेकिन फिर भी उसमें काफी उसको फायदा होता है। मतलब हम वो पादांशिक क्रम ना करके हम इसी का प्रयोग में करते हैं, ज्यादा अमाउंट में हम उसमें पानी मिला के इस तरह से इसको, या फिर खाली भी इसको हम दे सकते हैं। इसी तरह सारस्वता रिस्ट है, ये भी एंटी डिप्रेसेंट प्रॉपर्टी है, मेथ है और ब्रेन टॉनिक है, इसको भी हम प्रयोग में लेते हैं। कामिनी विद्रावण रस और ये है समीर कच्छ केसरी रस, इसको स्पेशली हम ओपियम एडिक्शन के लिए प्रयोग में लेते हैं। इसमें ओपियम की मात्रा है दोनों में ही, तो वो डिएबिलिटी और पेन और स्वेलिंग में इनका काफी अच्छा रिजल्ट है। और इसकी जो मात्रा है कि पेशेंट पे डिपेंड करती है कि आपको कितनी ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है, कितनी वेदना है, तो हम दो टेबलेट्स भी दे सकते हैं, तीन भी दे सकते हैं और एक टेबलेट भी दे सकते हैं, तो इसकी मात्रा युक्ति से हम प्रयोग में लेते हैं। इसी तरह विष, तिंदुक पट्टी, कुचला, ये भी इसका भी मिराइकल इफेक्ट है, ये भी एनाल्जेसिक और कार्डियक स्टूमलेंट है। तो मेन जो प्रॉब्लम हमारे पास एडिक्टेड पेशेंट की आती है वो सो नहीं पाता है, मतलब उसकी वेदना इतनी ज्यादा होती है कि बर्दाश्त नहीं होती, लेकिन ये जो मेडिसिन मैं आपको बता रही हूँ कि इसके इतने अच्छे रिजल्ट है कि अगर हम साथ में पंचकर्म के साथ में ये भी करते रहते हैं तो उसका काफी इफेक्ट होता है। विदारी कंद का मैंने सिंगल हर्ब का आपको बताया था कि कितना अच्छा रिजल्ट है, इसी तरह विदारी कंद चूर्ण और साथ में अश्वगंधा चूर्ण को मिला के भी हम दूध के साथ में एंटी क्रेविंग जो एजेंट है उसके रूप में इसको प्रयोग कर सकते हैं। ब्राह्मी वटी,
ये भी एंजाइटी और इंसोमिया में इसके भी अच्छे हैं रिजल्ट। अविपत्तिकर चूर्ण पित्तांतक और मुक्ता शक्ति, इसको अगर बर्निंग सेंसेशन है, डिस्पेप्सिया है, इंडाइजेशन है, तो इसका प्रयोग हम इसमें करते हैं। एमलिव या जो आप अपने जो भी लीवर टॉनिक यूज करते हैं उसका प्रयोग कर सकते हैं। लवण भास्कर चूर्ण है, इंडाइजेशन, डिक्रीज एपेटाइट जो है उसके लिए हम काम में लेते हैं। दूषी विषारी अगर जब हम डिस्चार्ज करते हैं उसके बाद में हम दूषी विषारी अगर जरूर देते हैं पेशेंट को, एंटी टॉक्सिक इफेक्ट है इसका। और इसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो देखे जाए तो सारे विषग्न हैं। और आचार्य चरक ने विष चिकित्सा के बाद में मद जो है मदात्य का वर्णन किया है, तो जो मद है उसको भी विष ही माना गया है, तो उसके लिए इसका प्रयोग करते हैं और इसके काफी अच्छे परिणाम हमें मिलते हैं। नागरात्य चूर्ण है, इसमें भी कुचला है तो ये भी काफी अच्छा काम करता है। यही है, इसमें है हरिद्रा घनवटी, इसका हमने प्रयोग किया था टोबैको के लिए, ये भी विषग्न है। तगरादी, क्वाथ घनवटी, यष्टिमधु जो है इम्यूनिटी बूस्टर, माइल्ड लैक्सेटिव, ब्रेन टॉनिक है। और तगरादी, क्वाथ घनवटी इंसोमिया, एंजाइटी और एजिटेशन में प्रयोग करते हैं। और जो हम टोबैको एडिक्शन के लिए देते हैं तो उसके बाद जो हम कहते हैं कि आपको एक पैकेट खाना है, जो भी गुटखा या जो भी चीज खाते हैं वो, तो उसमें हम बताते हैं कि साथ में अदरक, नींबू और सोवर्चल लवण का एक योग बना लिया जाता है। अदरक को काट के और उसमें नींबू मिला के और लवण मिला के उसको फिर सुखा दिया जाता है, फिर उसी को जो है थोड़ा थोड़ा मात्रा में चूसने के लिए बोलते हैं। तो ये एंटी क्रेविंग एजेंट है, रोचन है, दीपन है। ये माना जाता है कि जो हम एल्कोहल वगैरह लेते हैं तो उसमें सल्फर जो है, सल्फर की कमी हो जाती है, तो जो ये हमारा योग है वो सल्फर को कमी जो है उसको पूरा करता है, तो इसमें उसके रिजल्ट्स अच्छे मिलते हैं। इसी तरह अश्वगंधा, नींबू का रस है, इक्वल क्वांटिटी मिलाते उसमें हम पेशेंट को देते हैं, पोषण और टीपन के रूप में ये कार्य करता है। खदिरादी गुटिका मुक्ति है, ये भी पित्त शामक है। हाइपरटेंशन हो रहा है तो उसमें सर्पगंधा वटी का प्रयोग करते हैं। प्रवाल पिष्टी है तो वो भी पित्त शामक है। तो जैसे हमने स्मृति सागर रस दिया तो स्मृति सागर के साथ में हम प्रवाल पिष्टी, ताप्यादि लो, ये ऐड करके देते हैं। मदनानंद मोदक, इसमें जो है कैनाबिस की मात्रा होती है, ये भी और सर्पगंधा पाउडर भी हम इंसोम्निया हाइपरटेंशन के लिए दे सकते हैं। ऋतक आदि योग है, इंडाइजेशन और डिक्रीज एपेटाइट के लिए प्रयोग करते हैं। और दाढ़ी मास्टर चूर्ण, किसी तरह की अगर डाइजेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो उसमें हम इसको प्रयोग में लेते हैं। अमर सुंदरी वटी वात रोग नाशक है और रिलैक्सेंट है। तो इस तरह से जो कॉम्बिनेशन मैंने बताया है, हर हम सभी दवाइयां नहीं देते हैं, लेकिन आप अपनी युक्ति से जो है वो दवाइयों का चयन कर सकते हो कि वहां पे किस तरह की दवाइयां यूज हो सकती है, तो उसको भी आप कंट्री मॉडिफिकेशन में है कि पथ्य होता है कि दीपन पाचन नहीं है, भूख नहीं लग रही, वो उससे उसके रिजल्ट अच्छे नहीं आते। तो पहले सबसे पहले हमें हल्का आहार देना है, उसमें हम मुद्गयूष है, खजूर आदि मंत, मिल्क, पेठा, राजगिरी, लड्डू, इस तरह का हम उनको बताते हैं। फिर रसायन चिकित्सा में आफ्टर एप्रोप्रिएट शोधन कर्म, उसके बाद शमन चिकित्सा करने के बाद में पेशेंट इज नर्चर्ड एंड फोर्टिफाइड विद रसायन थेरेपीज, उसके लिए हम बहुत सारे रसायनों का प्रयोग करते हैं। मेदीय रसायन हर्ब्स जो होते हैं कि माइंड को स्ट्रेंथन देते हैं, रसायन चूर्ण, कुष्मांड अवले, ब्राह्मी रसायन, च्यवनप्राश अवले, और भी बहुत सारे रसायन हैं। रसायन चूर्ण का भी प्रयोग कर सकते हैं जिसमें मधुयष्टि, गोक्षूर, आमल की इस तरह का एक पाउडर वाला कॉम्बिनेशन बना के और उसको दूध के साथ में प्रयोग कर सकते हैं।
फिर है, इसमें सत्वावजह चिकित्सा का बहुत बड़ा रोल है। हम एनआईए में अपने योगा यूनिट के साथ से उसके सहयोग से जो पेशेंट्स होते हैं उनको योगा यूनिट में भेजते हैं, या जब उनकी कंडीशन ज़्यादा ठीक नहीं होती है तो आईपीडी लेवल पे अपने ही बेड पे बैठ के उनको कुछ प्राणायाम और आसन बताए जाते हैं, तब वो धीरे धीरे करने लगते हैं, फिर उसको योगा यूनिट में भी भेजा जाता है 1-2 घंटे के लिए। तो उससे क्या है, उसको मेंटली जो है वो काफी रिलैक्स होते हैं और उससे उसकी जो प्राणायाम आसन वगैरह करते हैं उससे उनको काफी लाभ मिलता है। सत्वावजह इज ब्रिंगिंग द माइंड अंडर कंट्रोल थ्रू दिस थेरेपी। द पेशेंट इज टॉट टू रिस्ट्रेन द माइंड फ्रॉम अनहोलसम ऑब्जेक्ट्स। A physician should help his patient by regulating his thought process, replacing negative ideas, proper channeling of presumption and proper advice. Various activities like specific asana, pranayama, meditation, kriyas and deep relaxation techniques have been taught to patients with an association of yoga unit of NIA Jaipur. लाइफस्टाइल चेंजेस के लिए हम एक 30 मिनट्स ऑफ एक्सरसाइज को बताते हैं, डाइवर्टिंग अटेंशन फ्रॉम एडिक्शन। प्रैक्टिस डीप ब्रीदिंग एट द टाइम चार्ज करते हैं तो पेशेंट की उसको फिर उसका फॉलो अप करना है, उसको हम डिस्चार्ज फॉलोड बाय ट्रीटमेंट फॉर अल्कोहल नॉट एड्रेस द अंडरलाइंग डिजीज ऑफ एडिक्शन एंड देयरफॉर ऑफर्स लिटिल होप फॉर लॉन्ग टर्म एब्सेंसेस। इन द आउट पेशेंट सेटिंग ब्रीफ इंटरवेंशन आर हेल्पफुल इन पेशेंट्स with alcohol abuse, but more intense interventions are required in patient with alcohol dependence. Phir patient and family teaching. Teach the patient family about the physical, psychological and social complication of drug and alcohol abuse. Inform the patient family that psychoactive substance may alter a person's mood, perception, consciousness or behavior. Explain to the family that the patient may use lies, denial or manipulation. Teach the family to establish trust with the patient, to use firm limit setting when necessary to help the patient confront drug abuse issues. पेशेंट और फैमिली को काउंसलिंग और टीचिंग करना भी ज़रूरी होता है, क्योंकि पेशेंट से भी पूछा जाता है, अलग से फैमिली को भी बताया जाता है कि किस तरह की क्या प्रॉब्लम है या क्या रीज़न है, तो उसको अलग से उसकी हम एक अलग से उससे बातचीत करते हैं। इसी तरह से हमने इसकी अवेयरनेस के लिए बहुत सारे जो हैं कैंप्स लगाए हैं, तो कैंप्स के थ्रू हम निःशुल्क चिकित्सा करते हैं बहुत सारी मेडिसिन का, और प्रॉपर उनको बताते भी हैं कि किस तरह से इसके सोशल, इकोनॉमिकल और फिजिकल क्या क्या इसके हार्मफुल इफेक्ट हो सकते हैं। तो कैंप्स के थ्रू जो है हम मंथली और 6 मंथ में इस तरह से हम कैंप लगाते रहते हैं, और बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के थ्रू और इसी तरह से पेपर वगैरह के थ्रू जो होते हैं कि हम समाचार पत्रों के माध्यम से डी एडिक्शन यूनिट का अपना प्रचार प्रसार करते हैं। तो इसी तरह है कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के माध्यम से, टीवी के माध्यम से हम इसका बताते हैं कि किस तरह से हमारी एडिक्शन यूनिट है और इसमें किस तरह की सुविधा उपलब्ध है। थैंक यू सो मच मैम। एक मिनट और... जी मैम। हाँ जी मैम। नेक्स्ट वो नहीं चलाना। अब मैम हमारे साथ कुछ वीडियो शेयर करके दिखाएंगे जो वहां ट्रीटेड पेशेंट्स के हैं। नेक्स्ट बता दो।
इसी तरह से बहुत सी जो केस रिपोर्ट्स हैं उनको नेशनल और इंटरनेशनल जो है जर्नल्स में हमने प्रकाशित किया है कि किस तरह से वो एक लोगों तक पहुंचेगी और हमारी यूनिट को और हमारे डिपार्टमेंट को कैसे लाभान्वित कर सकते हैं और पेशेंट को कैसे उसमें लाभ मिला है, फीडबैक जो है पेशेंट्स का वो हम या तो थ्रू रजिस्टर में उसकी एंट्री करवाते हैं कि जाते टाइम पेशेंट से और जो उसके फैमिली मेंबर्स हैं उनसे एंट्री करवाते हैं कि किस तरह से यहाँ आपको यूनिट में किस तरह से लगा है और किस तरह से, और कुछ वीडियोस के थ्रू हम उसका फीडबैक लेते हैं। तो ये कुछ वीडियोस हैं, दो तीन वो मैं आपको शेयर करना चाहूंगी। संस्थान में अद्यतन प्रवृत्ति विभाग के तहत चल रही नशा मुक्ति इकाई की तरफ से एक पेशेंट की फीडबैक ले रही हूँ। आपका नाम क्या है? राजेश। आप कहाँ से हैं? जयपुर। प्रॉपर जयपुर? हाँ जी। आप काम क्या करते हैं? नगीनों का। नगीनों का काम। आप हॉस्पिटल क्यों आए? मैं वाइन पीता था और उसको छोड़ने चाहता था, इस कारण मैं नशा मुक्ति इकाई में आया। आपको शराब को छोड़ने का ख्याल कैसे है? मैं बहुत ज्यादा शराब पीने लग गया था, बहुत जरूरत से ज्यादा, तो मेरे मन में सोचा कि एक बार इसको छोड़ सकते हैं, बहुत बार सोचा लेकिन छोड़ नहीं पाया था। फिर इसको निश्चित किया इसको छोड़नी है, तब आयुर्वेदिक हॉस्पिटल आया और यहाँ नशा मुक्ति इकाई में दिखाया मैंने। आप कब से लेते थे ड्रिंक, कब से करते हैं? कम से कम मैंने 25 साल ड्रिंक की है। 25 साल लगातार? या डेली लेते थे कि मतलब ओकेजनली, कभी कभी? डेली लेता था। तो बर्थडे का खर्चा कितना आ जाता था आपका? शुरू शुरू में तो 350-300 रुपए करीब करीब, तो पैसे कम पड़ने लगे तो घटने वाइन पीने लगा। अच्छा, तो जब जिस दिन आप नशा नहीं करते हैं, जिस दिन आप शराब नहीं लेते हैं, उस दिन आपको क्या मतलब कैसा फील करते हैं? पूरी रात नींद नहीं आती, पूरी रात बिल्कुल नींद नहीं आती है और बेचैनी अलग रहती है। अच्छा, और मुझे अजीब सा उठता हूँ, जब अजीब सा महसूस होता है, नहीं लेता हूँ। अच्छा, पेट साफ हो जाता था अच्छे से? हाँ, पेट साफ हो जाता था। आपकी मतलब यहाँ पे शिरोधारा हुई है? हाँ, मेरी शिरोधारा हुई है। किस चीज से? ब्राह्मी तेल और तिल्ली का तेल। तिल्ली का तेल से। आपको यहाँ का ट्रीटमेंट कैसा लगा जो यहाँ के डॉक्टर्स ने आपको दिया? बहुत, मेरे को यहाँ का ट्रीटमेंट बहुत बढ़िया लगा और डॉक्टरों को बहुत सहयोग मिला मुझे, बहुत अच्छी तरह मेरा चेकअप किया, मेरे को देखा गया। आप यहाँ का स्टाफ, यहाँ का डॉक्टर्स आपको डेली चेक करते हैं? बिल्कुल, डेली चेक करते हैं, तो बहुत अच्छी तरह चेक किया मुझे। अभी आप ट्रीटमेंट के बाद आपको कैसा लग रहा है? मतलब ट्रीटमेंट के बाद बहुत बढ़िया लग रहा है मेरे को, बिल्कुल सही हूँ पहले से। उस टाइम आपकी आउटपुट क्या थी और अब छोड़ने के बाद? मैं लेता था तो सब जगह रेपुटेशन डाउन थी मेरी, तो यार दोस्तों में सब जगह रिश्तेदारियों में कहीं भी नहीं जा पाता था, सबको मालूम था। जब मैंने छोड़ी उसके बाद मेरी वापस रेपुटेशन बनने लगी, काम धंधा भी पहले से अच्छा करने लग गया। अभी आप और भी मैं कहूँगा जो लोग पीते हैं वो आराम से छोड़ सकते हैं इसको, यहाँ आए और यहाँ का ट्रीटमेंट ले लें, यहाँ डॉक्टरों से दिलाए, डॉक्टर बहुत हेल्प करते हैं यहाँ छोड़ने के लिए। हेलो, हाँ, इसी तरह से एक और वीडियो है, दो वीडियो है, वो मैं आपको शेयर करना चाहूंगी। तंत्र विभाग की ओर से चलाए जाने वाले नशा मुक्ति इकाई से आज हम रोगी के भर्ती होने से लेकर उसके पूर्ण रूप से उसके स्वस्थ होने तक का फीडबैक लेते हुए पेशेंट से आज हम कुछ सवाल जवाब करेंगे। तो आप नाम बताइए अपना। दिलीप सिंह शेखावत। दिलीप सिंह शेखावत जी, तो कितनी उम्र है आपकी? 32 उम्र है। तो आप यहाँ पे आए अपना नशा छोड़ने के लिए, आप क्या क्या चीज का नशा करते थे बताइए? सिगरेट,
और ड्रिंक था। सिगरेट और ड्रिंक करते थे। अच्छा, उसके अलावा कुछ लेते थे? कभी कभी गुटखे का। कभी कभी गुटखा लेते थे आप? तो कितने टाइम से आप ये नशा कर रहे थे, सिगरेट का वगैरह? 13-14 साल से आपका नशा कभी चालू था। ठीक है, तो फिर आपको मतलब यहाँ आने के लिए किसी ने बताया या कैसे, मतलब आप अपने आप ही? कोई भैया का दोस्त है, तो भैया के साथ जॉब करता है, तो भैया का दोस्त ने बताया। तो उन्होंने आपको यहाँ के बारे में बताया, तो आप यहाँ पे? भैया के दोस्त ने और भैया ने भर्ती करवाया। अच्छा, तो आपको खुद से मन हुआ था दिलीप जी छोड़ने का, या मतलब आपको जबरदस्ती यहाँ पे कोई लेके आया था छोड़ने के लिए? नहीं, भैया ने बोले पर भर्ती हो जाओ। हाँ, लेकिन आपका खुद का मन भी था छोड़ने का? हाँ, था। ठीक है, तो अब आप बताइए दिलीप जी, आप कौन सी तारीख को यहाँ पे भर्ती हुए थे? 15 जनवरी। 15 जनवरी को, ठीक है। तो बताइए, जब आप यहाँ भर्ती हुए थे तो आपको किस तरह की परेशानी आपको हुई थी जब हमने आपको यहाँ भर्ती किया था? यहाँ पे फर्स्ट में 15 तारीख को भर्ती हुआ था, तो जैसे शाम को रात को नींद नहीं आई, फिर 9-10 बजे मैं ड्रिंक की इच्छा होने लग गई, यहाँ से भाग जाऊँ या कोई बहाना करके बाहर निकल जाऊँ, ड्रिंक पी के आ जाऊँ, सिगरेट पी के आ जाऊँ। गुस्सा आ रहा था, सिर दुख रहा था, पिंडियों में दर्द हो रहा था, नींद नहीं आ रही थी, बेचैनी से हो रही थी, बेचैनी बहुत ज्यादा। 2-3 दिन रहा है। तो फिर 2-3 दिन आपको इस तरह से रहा, तो फिर जब 2-3 दिन आपको ऐसे रहा, तो आपको और क्या क्या साथ में, मतलब इस तरह से आपको ट्रीटमेंट कुछ दिया जिससे आपको नींद वगैरह कैसे, मतलब बेटर हुआ? दवाइयों के अलावा भी कुछ ट्रीटमेंट हुआ आपका? शिरोधारा से आपको नींद आने लगी? नींद आने लगी। और बदन में जो दर्द हो रहा था आपको, पिंडियों में था, सिर में था, उसमें फर्क हुआ कुछ, राहत मिली? अच्छा, और बताइए फिर आपको कितने दिन तक मतलब ऐसे किया गया, या आपको शिरोधारा अभ्यंग वगैरह पूरे शरीर की मालिश कब तक चली रही? हफ्ते भर चली थी। हफ्ते भर आपको ये मालिश की गई। अच्छा, उसके अलावा खाने पीने की व्यवस्था? खाने पीने के पपीता देते थे। सब आपको यही मिलता था? यहीं पे हॉस्पिटल में मिलता था फ्री। और क्या क्या मिलता था? पपीता, दलिया, रोटी, सब्जी, दूध आधे किलो और दाल। हाँ, ठीक है, मतलब खाने की भी पूरी व्यवस्था यहाँ पर आपको थी, कोई परेशानी आपको खाने वाले से रिलेटेड नहीं हुई? उसके अलावा भी जब आपको परेशानी हुई तो आपको मतलब डॉक्टर वगैरह अवेलेबल मिले आपको? हाँ, मैडम भी मिली थी, डॉक्टर भी एनो टाइम बुलाते थे, जब भी आ जाते थे। ठीक है, तो फिर आपको मतलब कितने दिन आपको इस तरह से यहाँ एडमिट रखा गया? 8 दिन तक आप एडमिट रहे। जब आपको डिस्चार्ज किया गया, आप पूरी तरह से स्वस्थ थे? हाँ, बिल्कुल पूरी तरह से स्वस्थ। ठीक है, अब आपको आज 10 तारीख हो गई, आपको 1 महीना हो चुका है अभी, आपको कुछ आप बताइए, आपको क्या मतलब 1 महीना आपने क्या एक्सपीरियंस किया, 1 महीने में क्या फील किया? फिर तो जैसे ठेके के आते हैं, पास से गुजरता हूँ, दारू देख लेता हूँ, इसे जी दोहरा होने लग जाता है। हाँ, कोई सिगरेट पीता उसको मैं मना कर देता हूँ, मेरे पास सिगरेट मत पियो, दूर जाके पी लो। हाँ, मतलब आपको मन करता है उनको देख के पीने का? मन नहीं करता, जी दोहरा होने लग जाता है। जी दोहरा होता है, मतलब जी घबराता है आपका इनको देख के। अब आपको बिल्कुल इच्छा नहीं होती पीने की? इच्छा भी नहीं होती, देखता भी नहीं हूँ, देखने की भी इच्छा नहीं, देखने की भी इच्छा नहीं होती। ठीक है, तो अभी आपको और कोई परेशानी छोड़ने के बाद? नहीं, और कोई परेशानी नहीं, बिल्कुल सही। पहले माता भारी था, शरीर भारी था, बिल्कुल नॉर्मल हो, हल्का हो, बिल्कुल फ्रेश हो। ठीक है दलीप जी, तो आप बिल्कुल स्वस्थ हैं? बिल्कुल। ठीक है, धन्यवाद। हाँ, एक जो टोबैको एडिक्शन है उसका भी एक फीडबैक है, वो मैं वीडियो शेयर कर रही हूँ। राष्ट्रीय आयुर्वेद संस्थान की ओर से अगर तंत्र विभाग में चलाए जाने वाले नशा मुक्ति इकाई की ओर से एक पेशेंट का ट्रीटमेंट का फीडबैक लेते हुए पेशेंट से कुछ सवाल जवाब करेंगे हम। तो सर, आपका नाम क्या है? जी, मेरा नाम गोविंदर शर्मा है, मैं शास्त्री नगर जयपुर में। हाँ जी सर, कितनी उम्र है सर आपकी? मेरी 47। 47। तो सर, आप क्या चीज का नशा करते हैं, क्या लेते हैं? नहीं, मैं नशा तो नहीं करता हूँ, लेकिन हाँ, ये नशे में ही आता है। मैं जर्दे का गुटखा होता है, पान होता है, ये काफी समय से खाता आ रहा हूँ। तो आप टोबैको च्यूइंग करते हैं? जी, जी, जी। ठीक है सर, तो कितने टाइम से आप ये टोबैको च्यूइंग करते हैं? मेरे को लगभग हो गए 20-21 साल हो गए खाते हुए। अच्छा, 20 साल। और अब मेरे को उसके साइड इफेक्ट नजर आ रहे हैं। अच्छा सर, जैसे कि मेरा मुंह कम खुलता है,
छाले हो जाते हैं बार बार, तली हुई चीज या मिर्ची वाली चीज खाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। हाँ जी सर, इसलिए आप ये छोड़ना चाहते हैं। तो आप इसी पर्पस से आप खुद आए हैं यहाँ, इस यहाँ के बारे में किसने बताया आपको सर? नहीं, मेरे को किसी ने बताया नहीं, लेकिन मेरे को ये मालूम था कि यहाँ पर छुड़ाने के लिए कोई है। ठीक है सर। तो सर आप जब नहीं खाते हैं तो आपको क्या परेशानी होती है? पहले मैंने काफी छोड़ने की कोशिश की। अच्छा अच्छा। लेकिन क्या है कि एक दो दिन छोड़ता हूँ फिर आदत बड़ा दिक्कत होती है। लेकिन जब मैं यहाँ आया और मैंने दवा ली है उससे मेरे अंदर एक तो कॉन्फिडेंस आ गया, और वो जो दवा ली है जो यहाँ से लिखी है उससे मेरे को काफी फायदा मिला है। छोड़ता था परेशानी होती थी, हाथ पैर टूटते थे। कुल मिला के मैं बताना चाह रहा हूँ कि पहले भी मैंने छोड़ने की कोशिश की, एक दो दिन से ज्यादा नहीं छोड़ पा रहा था, लेकिन जब मैं यहाँ आया हूँ आज मेरे को 15 दिन हो गए, 15 दिन से मैंने एक बार भी जर्दा मुंह पे नहीं लगाया। थोड़ी सी एक दो दिन प्रॉब्लम हुई थी लेकिन अब नहीं हुई। अब बिल्कुल भी नहीं। जी, और बिल्कुल मैं अपने आप को बिल्कुल फिट स्वस्थ महसूस कर रहा हूँ। और यहाँ पे आते हैं तो डॉक्टर्स की अवेलेबिलिटी, डॉक्टर्स का पूरा सपोर्ट आपको कैसे रहता है, कैसा महसूस होता है? मैडम, यहाँ के डॉक्टरों के बारे में तो मैं बस इतना ही कहूँगा, बस मेरा सलूट जितने भी यहाँ डॉक्टर्स हैं, क्योंकि मैंने और भी प्राइवेटों से कंसल्ट किए लेकिन वो मजा नहीं आया, जो यहाँ आके मेरे को दवा दी समझाया और उन्हीं की बदौलत मैं छोड़ पा रहा हूँ। ठीक है सर। तो सर जब आप ये मतलब चबाते थे गुटखा वगैरह, तो आपको वही है थोड़ा बहुत इससे प्रॉब्लम होती होगी एज अ फैमिली बैकग्राउंड के बेस से, एज अ रिलेशन बैकग्राउंड के बेस से? तो मैं बस यही चाहती हूँ कि आप कुछ लोगों को मैसेज दें कि मतलब क्या ये चबाना सही है या क्या करना चाहिए लोगों को, आपके अकॉर्डिंग आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? जी मैडम, मैं तो ये कहूँगा कि ये चीज अगर कोई आदमी मुँह के नहीं लगाता शुरू से तो उससे बढ़िया कोई चीज नहीं है, क्योंकि ये शुरू में तो हो सकता है शौकिया तौर पे आदमी स्टार्ट करता है, लेकिन इसकी आदत जितनी वाइन खतरनाक है उतनी खतरनाक मैं इसको भी मानता हूँ। इसलिए मैं तो ये सभी जितने भी लोग हैं मेरे परिचित या जानकार जो भी है तो उनसे यही कहना चाहूंगा कि इस चीज का सेवन नहीं करना चाहिए। और यदि कोई करता है सर तो फिर? करता है तो तुरंत उसको छोड़ देना चाहिए, वरना साइड इफेक्ट उसके नजर आगे करके। थैंक यू। हेलो हेलो जी मैम। हेलो। हाँ, थैंक यू सो मच। मैं अगर तंत्र विभाग में जितने भी स्टूडेंट्स या जो भी टीचर्स देख रहे हैं डी एडिक्शन यूनिट का, तो मैं चाहूंगी कि अगर कुछ एकेडमिक लोग हैं या प्रिंसिपल्स वगैरह हैं अगर वो भी इसको देख रहे हैं, तो मैं चाहूंगी कि अगर तंत्र विभाग को ये एक फैसिलिटी देनी चाहिए सभी कॉलेजेस में, ताकि हम कुछ उसके लिए इम्प्रूव कर सकें, डी एडिक्शन यूनिट खोल सकें। और डी एडिक्शन यूनिट खोलने से जो पहले है ना कि कोई भी जो भी टीचर है या स्कॉलर्स हैं आजकल जो ये शौक है, तो सबसे पहले अगर हम इसकी शुरुआत करते हैं तो हमको पहले उसके लिए है कि डी एडिक्ट होना पड़ेगा। अगर हम ही उसका यूज़ करेंगे और फिर डी एडिक्ट यूनिट खोलेंगे तो उसका कोई फायदा नहीं होगा। इसी जो भी स्कॉलर्स या जो भी इसको देख रहे हैं तो उनसे सबसे रिक्वेस्ट है कि आप इस यूनिट को अपने कॉलेज में शुरू करो, और मुझसे किसी तरह की कोई हेल्प एनआईए से चाहिए तो वो हम देने को तैयार हैं। और इसके लिए है कि आप खुद जो भी हैं उनको भी पहले डी एडिक्ट होना पड़ेगा अगर कोई शौक रखते हैं तो। ये मेरा एक मैसेज है। और थैंक यू सो मच डॉक्टर दीप्ति एंड ऑल Dear students, thank you so much ma'am। और बिल्कुल बच्चों के साथ साथ यहाँ टीचर्स भी बहुत सारे हैं जो आपको सुन रहे हैं, स्पेशली डॉक्टर पपीता सिंह मैम है वाराणसी संपूर्णानंद से। अच्छा, वो आपसे कुछ सवाल करना चाहते हैं। उन्होंने बोला है कि मैक्सिमम किस टाइप के एडिक्शन के पेशेंट आते हैं, खुद आते हैं या उनकी फैमिली लेकर आती है,
और क्या हाँ मेल और फीमेल्स के लिए अलग अलग कंसल्टेंसीज हैं? हाँ हाँ मैक्सिमम जो हमारे पास है अल्कोहल के पेशेंट आते हैं, और आजकल जो है ओपीएम के काफी पेशेंट आ रहे हैं हमारे पास, तो इस तरह के पेशेंट हमें देखने को मिलते हैं। टोबैको के हैं वो हम ओपीडी लेवल पे करते हैं इसको ट्रीटमेंट। और मेल और फीमेल का जहाँ तक है तो फीमेल भी कुछ पेशेंट्स आई थी, लेकिन उनका हमें अभी आईपीडी लेवल पे उनको रखने की व्यवस्था भी हमारे यहाँ हॉस्पिटल में नहीं है, तो हम जो है ओपीडी लेवल पे ही उनका ट्रीटमेंट करते हैं। मैम, ऐसे एक ये मेरा क्वेश्चन था कि ओपीडी और आईपीडी लेवल में किस पे ज्यादा इजी होता है ट्रीट करना? हाँ बिल्कुल, ये है कि ओपीडी लेवल पे तो मतलब हम नहीं कह सकते कि पेशेंट ठीक होगा कि नहीं होगा, कि वो क्या कर रहा है, लेकिन आईपीडी पे उसको रखना बहुत जरूरी है। अगर हम आईपीडी लेवल पे रखते हैं तो पूरा हमारे ऑब्जर्वेशन में रहता है, क्योंकि हम उसमें गार्ड की व्यवस्था होती है और नर्सिंग स्टाफ होता है, तो मतलब पूरा टाइम उनके साथ, शुरू में जो विड्रॉल सिम्टम्स आते हैं उनको देखने के लिए हमें पूरे टाइम उनके साथ में रहना पड़ता है। किसी ना किसी स्कॉलर की वहाँ पे ड्यूटी लगानी बहुत ज़रूरी होती है, क्योंकि शुरू में मेरे भी कुछ एक्सपीरियंस ऐसे रहे हैं कि हमने शुरुआत की थी लेकिन जो पेशेंट थे वो गार्ड से, मतलब आजकल कहना चाहिए कि गार्ड ही अगर उसको लेता हो कुछ, उसको भी शौक हो तो उसको कुछ पैसे दिए उनसे मंगवा लिया बाहर से, तो गार्ड भी इस तरह का होना चाहिए वो खुद ना लेता हो या उसका सहयोग ना करे, क्योंकि कुछ पेशेंट ने वहीं पे लेना शुरू कर दिया। एक बार हमारे पीजी स्कॉलर शुरू में गए तो पता पड़ा सिगरेट पी रही है, तो मैंने कहा ये माहौल तो कुछ और ही हो गया है। तो शुरुआत में जो है काफी प्रॉब्लम आती है हमको, लेकिन धीरे धीरे हमें पता पड़ जाता है कि हमें यहाँ पे गार्ड रखना है, किस तरह से उसे देखना है। और एल्कोहल के लिए फिर ब्रीथलाइजर के द्वारा फिर हमें 2-3 बार हम ठीक उसको टेस्ट कर, हाँ है मैम, एक क्वेश्चन और था कि हर्षण चिकित्सा या हर्षण कि क्रिया अगर का इसने लिया है कि नहीं लिया है शुरू में, क्योंकि विड्रॉल सिम्टोम्स भी काफी जो है करना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन अगर 5-7 दिन निकल गए तो फिर कोई दिक्कत नहीं होती है। तो स्टार्टिंग में थोड़ी दिक्कत होती है, फिर दिक्कत नहीं होती है, तो उसको आईपीडी लेवल पे ही ट्रीट कर जी मैम, जहां जैसा तक हो कि सके, बच्ची का क्योंकि क्वेश्चन है, ऐसे पेशेंट जो होते हैं अपने आप नहीं आते, उनको जबरदस्ती देख के आना पड़ता है। हेलो, हाँ हेलो मैम, एक बच्ची का क्वेश्चन है कि आपने अपने पीपीटी में बताया था हर्षण क्रिया, तो हर्षण क्रिया कितना हाँ मदद चिकित्सा में हेल्प करती है? हर्षण क्रिया मतलब मैंने बताया था कि कितनी मतलब हेल्प करती है जी, ऐसा। मतलब कितना इम्पोर्टेंस है उसका? हाँ उसका इम्पोर्टेंस तो है, देखिए एक तरह से पूरा उसमें माहौल ही इस तरह का होता है ना कि आपको स्टार्टिंग में थोड़ा सा जो फर्स्ट मद वाली अवस्था है उसमें लगता है कि हाँ काफी अच्छा लग रहा है ये है, लेकिन ये जो चिकित्सा के लिए है तो इसमें है कि हमें पूरी तरह से इस तरह का माहौल करना चाहिए कि जैसे हमने शिरोधारा भी किया है, तो शिरोधारा में भी है कि हम म्यूजिक सिस्टम से करते हैं कि हल्का सा कोई चैंटिंग वाला या कुछ इस तरह से करते हैं कि ताकि उसको काफी रिलैक्स मिलता है। और हर्षण क्रिया जो है कि किस तरह से लाभ करती है तो उसमें काफी फर्क पड़ता है, लेकिन इतना नहीं। मेन जो रोल है इसमें उस वो है काउंसलिंग का। हाँ काउंसलिंग जी, काउंसलिंग का काफी है, एक बार आपको पेशेंट के साथ में फैमिलियर होना पड़ता है, मतलब उसको लगे कि मतलब बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती है कि कुछ उनका अगर तलाक हो गया है, डिवोर्स वगैरह हो गया या फैमिली प्रॉब्लम है तो वो आपको शेयर कर सके, इस तरह का उसको एक एनवायरनमेंट हमको डेवलप करना पड़ता है कि वो हमें शेयर करेगा तो हम फैमिली को भी बता सकते हैं कि ये प्रॉब्लम है, आप इसको इस तरह से ट्रीट करें। तो कई बार परेशान जो होता है जब अगर डॉक्टर ही उसको सही ढंग से ट्रीट नहीं करेगा तो फिर वो उसको ठीक नहीं लगता। जैसे आपने पेशेंट्स के अभी फीडबैक देखे तो क्या होता है कि जी डॉक्टर का रोल बहुत होता है इसमें, हमने दवाइयां तो सिंपल हैं आप सब भी वही चीज देते हैं, लेकिन दवाइयों से ज्यादा रोल है कि आप उसको कितनी अच्छे से ट्रीट कर रहे हैं, उसके ऊपर ध्यान क्या दे रहे हैं, क्योंकि पहले वो बीमारी समझ लो, एक मदाते का पेशेंट है तो पहले वो फैमिली से और हर तरह से परेशान होके वो हमारे पास आता है, अगर हमारा बिहेवियर भी अच्छा नहीं रहेगा तो पेशेंट ठीक नहीं हो सकता है। तो मेन जी है कि उसकी काउंसलिंग के ऊपर डिपेंड करता है, और माहौल आसपास का ऐसा होना चाहिए कि मतलब उसे ठीक लगे, एनर्जेटिक लगे, मतलब कुछ पेशेंट तो हाँ हाँ मैम, बताइए। एक क्वेश्चन और था कि आपने भी जितने केसेस देखे हैं उसमें से रीबाउंस कितने होते हैं? हाँ उसमें है कि कई बार ऐसा होता है कि 6 महीने बाद दोबारा आया, लेकिन हमें वो फॉलो अप लेना पड़ता है। फॉलो अप में हमने एक स्कॉलर की ड्यूटी लगाई होती है कि 15 डेज पे उसको फोन करें,
या 15 डेज पे उसको वापस बुलाए, 1 month पे बुलाए, ऐसा हमें 1 year तक लोगे तो ज्यादा बेटर रहेगा. मतलब ऐसा होता है कि बीच बीच में अगर किसी का साथ मिला वापस भी शुरू कर सकता है, लेकिन वो हमें है कि फॉलोअप के लिए हमें अपनी ड्यूटी लगानी पड़ती है स्टूडेंट्स की, तो उसके थ्रू हम फॉलोअप लेते रहते हैं और कई बार वापस भी शुरू करके आ जाते हैं. लेकिन ऐसा एलोपैथी ट्रीटमेंट में भी हमने कुछ काउंसलर को और बुला के कहा है कि उन्होंने ये कहा कि अगर दोबारा आ जाता है तो उसको आप ट्रीट करें, आप ये ना करें कि हम एडमिट नहीं करेंगे. शुरू में हमने ऐसा ही शुरू किया था कि पेशेंट आता था तो हमने कहा आपने दोबारा शुरू कर दिए तो हम आपको दोबारा एडमिट नहीं करेंगे, हम आपका ट्रीटमेंट नहीं करेंगे. लेकिन उनसे कुछ लेक्चर्स वगैरह कराए थे तो कहते नहीं ऐसा हो जाता है, लेकिन आप उनको दोबारा एडमिट करें या दोबारा उसको सलाह दें और उसका फॉलो अप जो है वो रेगुलर लेते रहें जी, तो उससे काफी रहेगा. हाँ हेलो मैम, एक बच्ची ने पूछा है कि फिंगर टू नोज टेस्ट कैसे परफॉर्म करते हैं. एक ये तो आपको नेट पे देख के पता पड़ जाएगा कि जो फिंगर होती है ना, मतलब नहीं अभी तो इस पे मैं बता नहीं सकती आपको कि जो फिंगर होती है वो नोज पे करेंगे तो क्या होता है कि वो उसका डायरेक्शन सीधा नहीं जाता है. ओके है ना, उसका डायरेक्शन सीधा नहीं जाता, वो वाइब्रेट करेगी फिंगर ना. हाँ, प्रॉपरली नहीं जा पाएगा, इनकोऑर्डिनेशन रहेगा. इनकोऑर्डिनेशन रहेगा, तो उस तरह से हम टेस्ट कर सकते हैं उसका. थैंक यू सो मच मैम, और मुझे बिल्कुल उम्मीद है कि बच्चों की सारी क्वेरीज दूर हुई होंगी और हम सब भी बहुत ज्यादा इस चीज के लिए आगे बढ़ेंगे कि हम कुछ ना कुछ नया एडिक्शन के क्षेत्र में कर सकें. बिल्कुल बिल्कुल, करना चाहिए आपको. और मैं चाहती हूँ कि सब जगह होगा तो हमारे जो विभाग है इसको थोड़ी सी लोग थोड़ी तवज्जो देंगे और सबको ठीक लगेगा कि कुछ सब जगह ही कुछ हो रहा है. थैंक यू सो मच मैम. ओके ओके, थैंक यू थैंक यू. Now, third year students, you can remove yourself.
हेलो हेलो हेलो, मेरी आवाज आ रही है बच्चों? यस सर, आ रही है। हाँ सुनो बेटा, है ना कि जो क्लास है ना वो लगभग लगभग ये मान के चलो बेटा 1:50 से होगी। तो अगर आप लोगों को रूम में रहना है तो रहो, नहीं तो चले जाओ। 20 मिनट है अभी, आराम से, है ना? 20 मिनट क्यों फालतू वेस्टेज कर रहे हो? रिमूव करो अपने आप को, 20 मिनट बाद वापस आना। अभी प्रीति मैम और कोई भी नहीं है बेटा इसमें, है ना? तो आप लोग सभी रिमूव कर जाओ, 20 मिनट बाद आना और ग्रुप पे मैसेज डाल दो 1:50 का, ठीक है? मैं 1:50 पे सबको एडमिट कर लूंगा। देखो एक एक करके आएगा, है ना? एक ग्रुप पे व्हाट्सएप डाल दो बेटा, कोई भी एक।
हेलो हाँ देवेन गुड आफ्टरनून मैम गुड आफ्टरनून ये लोग कनेक्ट हो गए हैं बच्चे मैम मैंने एंटर नहीं किया अभी मैक्सिमम बच्चों को देख रहे हैं वेटिंग रूम में है मैम मैंने इनको एक्चुअली 1:50 का बोल दिया था और सर का वो रियल मी दिख रहा है नहीं मैम वो नहीं आया अभी सर नहीं है अच्छा सर को रिमाइंड कराऊं क्या हाँ मैम एक बार रिमाइंड करा दीजिए ज्यादा बेटर रहेगा करा देती हूँ क्योंकि कॉलेज में उनके कुछ कुछ चलता रहता है ना करा देती हूँ आपको मैं देखो दिखाऊंगी ये ईयरफोन यूज नहीं करते और कान दिखता है इसका हो रहे हैं कनेक्ट यस मैम अगर आते हैं तो मैं एंटर कर दूंगा बोल आपको होस्ट बना दूं मैम हेलो तेरी आवाज नहीं आ रही देवेन मैम आपको होस्ट कर दूं हेलो हेलो मैम आपकी आवाज नहीं आ रही है ये मेरी नहीं मैम आपकी आवाज नहीं आ रही है आप मैम वो कार के पास जाके बैठ के ना वहीं आती आवाज अब आ रही है नहीं मैम अभी भी इंटरप्टेड वॉइस है आ रही है आवाज हाँ मैम अब ठीक है देवेन यस मैम हेलो मैम आप फिर नहीं आ रही आपकी वॉइस अरे यार आवाज नहीं आ रही है आप आई मैम मैम वो कार वाला जो रूम है ना आपका वहीं पर आती है आपकी आवाज मैडम ये डिस्कनेक्ट हो गए देवेन यस मैम आ रही है आवाज हाँ अब आ रही है मैम सर भी कनेक्ट हो रहे हैं अभी आए तो नहीं है मैम वेटिंग लिस्ट बोले हैं कि मैं रूम में जा रहा हूँ अच्छा हाँ अभी अच्छा ते को उसमें नहीं दिख रहे होंगे रियलमी में ना और रियलमी करके नहीं आया था अभी मेरे को इसके बाद राहुल को कनेक्ट करना है हाँ मैम या तो मोस्टली तो मैं रहता ही हूँ मैडम मैं मोस्टली रहूंगा मीटिंग में तो अगर आपको जाना होगा तो वापिस आप मुझे होस्ट बना के
फिर चले जाइएगा तो राहुल आएंगे तो मैं उन्हें कनेक्ट कर दूंगा। क्या बोल रहा है? ये बोलो मैम, अगर आपको जाना होगा तो मुझे होस्ट बना के लीव कर जाइएगा। अच्छा। और फिर मैं राहुल को होस्ट कर दूंगा। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक। क्योंकि कुछ ना कुछ सीखने को ही मिल रहा है, इसलिए मैं मोस्टली जितनी हो सकता है सब अटेंड कर ही ले रहा हूँ मैम। कल सर ने परसों त्रिमर्म वाला कितना अच्छा कंसेप्ट बताया था, सुना था तूने? यस मैम सुना था। है ना, कि हम ओरिएंटेशन पल्स एंड उससे यूरिन आउटपुट से वाइटलिटी नापते हैं, है ना? Yes, अच्छा बताया था वो। बच्चों को समझाने के लिए कई बार ना कुछ इजी चीजें देखनी पड़ती हैं जो हम ऐसे ही सीखेंगे। मैं तो मैम मोस्टली जितने हो सक रहे हैं ना आपका जितनी मैडम का दोनों अटेंड करूंगा। अच्छा एक मुझे बता, मर्म में फुफ्फुस भी तो माना है ना वस्ती के बदले? नहीं त्रिमर्म में। पर मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने ये पढ़ा था और मुझे दिख नहीं रहा है, लेकिन बुक्स में पता नहीं मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि फुफ्फुस को माना है। सुश्रुति या वाग्भट में से किसी ने माना है क्या? नहीं इनका नहीं है मैम, वो चरक का ही रेफरेंस है एक जगह पर, मैं आपको उसका रेफरेंस भेज दूंगा मैम। आ रही है मेरी आवाज? हाँ मैम आपकी आवाज तो क्लियर है, सर नहीं आ रहा है। वैसे भी बच्चे 35 वेटिंग रूम में है मैम। तो क्या करें, ले ले बच्चों को। आप जैसा बताएं मैम ले ले, अपन बच्चों से बातें शुरू कर देंगे। ओके तो मैं ये, हाँ बोल। सर को स्लाइड शेयर या ऐसा कुछ तो रहता ही नहीं है? नहीं रहता, वो वर्बली बोलते हैं। वो तो मुझे लगता है ईयरफोन भी यूज नहीं करते, कान के पास फोन ले जाते हैं, वीडियो कान का दिखता रहता है उनके। पता नहीं क्यों ऐसे करते यार ये लोग तब। मुझे उस दिन समझ में नहीं आ रहा था ये क्या दिख रहा है, फिर ध्यान से देखा तो कान था। कर ले बच्चों को इन, कर ले नहीं तो 153 तो हो ही गया, कर ले। मैम मैंने एंटर कर दिया बच्चों। हाँ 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 सर नहीं है अभी तो, नहीं दिख रहे सर। गुड आफ्टरनून मैम। गुड आफ्टरनून। Good afternoon, ma'am. Good afternoon, ma'am. आज सर कहाँ रह गए? नहीं मैम मैं तो वेटिंग रूम में सबको एडमिट करते जा रहा हूँ। हाँ नहीं कर, सर ने मुझसे 42 दो अपन है 40 है ना? यस मैम। अखिलेश सर आएंगे क्या? आज तो मॉर्निंग वाले में भी नहीं थे मैम, बिजी होंगे। 26 को पीएचडी का एंट्रेंस होना है ना मैम? हाँ उनके लिए भी काम बहुत सारा है यार। अखिलेश सर मुझे कुछ कुछ मैसेज कर रहे हैं।
अपना सीरीज वाला टॉपिक। जो वो टॉपिक्स है ना उसमें टेंथ वाला जो है वो पीएनडीटी एक्ट के उसमें थोड़ा सा ध्यान से करें। हेलो मैम, आपकी वॉइस नहीं आई मुझे। मैम कहाँ पे? सर मैम डिस्कनेक्ट हो गए। चलो आज आप लोगों का दिन अच्छा नहीं है, फर्स्ट ईयर वालों का। सुबह भी कुछ नहीं हो पाया, अभी भी सर अभी तक ज्वाइन नहीं हुआ है हमारे साथ। देखते हैं गवर्नमेंट कॉलेज है ना, किसी को पता चल जाए हम वैसे भी रायपुर कर रहे हैं तो और प्रॉब्लम होती है। और रायपुर की भी स्थिति अभी कोरोना को लेकर अच्छी तो चल नहीं रही है, तो वहां भी शायद वो सेंटर का चल रहा था बनाने का। मैम आपकी वॉइस नहीं आ रही है। देवेन? यस मैम। मैं दो मिनट अखिलेश सर से बात कर लूं, तुम कनेक्टेड हो तो? हाँ मैं कनेक्टेड हूँ मैम, अगर सर आएंगे तो मैं उनको इनवाइट करूँगा। हाँ हाँ ठीक ठीक चल ओके। एकदम से आउट हो जाती हूँ।
Hello. Good afternoon, sir. Sir, मेरी आवाज आ पा रही है? Hello, Dwivedi sir. हेलो सर आपका माइक ऑफ है हेलो हेलो जी सर गुड आफ्टरनून सर हाँ गुड आफ्टरनून सर हाँ सर अब आ रही है आपकी सर आवाज गुड आफ्टरनून सर जी सर हम क्लास स्टार्ट कर सकते हैं बिल्कुल कर सकते हैं जी सर तो स्टूडेंट हमारे साथ हैं सर सब तो जी आप के पास है सर माइक ओवर टू यू प्रीति मैम भी साथ में है जी मैम ने बोला आप कंटिन्यू कर दीजिएगा वो एंड पर ठीक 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 ओके सर पिछले लेक्चर में मर्म के जो जनरल इंट्रोडक्शन और जो स्पेशलिटीज थी उनके बारे में आपको मैंने बताया था आज जो है वो हम कुछ मर्मों के बारे में जो इम्पोर्टेंट है उनके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ सारे मर्मों का डिस्क्रिप्शन करना तो संभव नहीं है एक घंटे में लेकिन जो कुछ मेरी समझ से इम्पोर्टेंट है उनके बारे में मैं आपसे शेयर करूँगा सबसे पहले तो शाखागत मर्मों की बात करते हैं तो शाखागत मर्मों में सबसे पहले छिप्र का नाम आता है छिप्र मर्म छिप्र मर्म के बारे में जो हमारे महर्षि सुश्रुत जी हैं इन्होंने जो बताया है उसके अकॉर्डिंग छिप्र मर्म को हम कालांतर प्राणहर मर्म के अंतर्गत इसमें जो है इंक्लूड किया गया है लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने ये भी बताया है कि कभी कभी क्षिप्र मर्म का जो मर्माघात परिणाम है जो उसका ट्रोमेटिक इफेक्ट है वो सद्य प्राणहर मर्म भी होता है तो इसके बारे में जनरली लोग कहेंगे ऐसा कैसे हो सकता है कि कालांतर में भी उसकी उसको इंक्लूड किया जाए उसकी गणना की जाए और सद्य प्राणहर मर्म भी की जाए जो क्षिप्र मर्म का स्थान है उन्होंने बताया है कि अंगुष्ठ और समीपवर्ती उंगली के मध्य में ऊपर तो ये जो स्थान है इसी तरह से ये जो अपर लिम में है और उसी तरह से लोअर लिम में अंगूठा और उसके जो पास वाले समीपवर्ती उसके बीच में ऊपर तो होता है तो ये स्थान एक ऐसा स्थान है जहाँ पर के जनरली जो लोग फिजिकल लेबर करते हैं गांव में खेतों में जो लोग काम करते हैं वहाँ पर उन लोगों को जनरली ये चीज जो है यहाँ पर इंजरी होती है और वहाँ पर जब इंजरी होती है खुरपी से काटते हैं या बेयर फुटेड होते हैं वो खेतों में काम करते समय
तो वो वहाँ पर कोई लकड़ी है, कोई भी चीज़ है, किसी से भी उनको उस जगह पर पैरों में आघात या इंजरी हो सकती है। तो उस कंडीशन में होता क्या है कि उनके पास कोई मेडिकल रेमेडी होती नहीं है। तो और उन लोगों का एक पर्सनल एक्सपीरियंस होता है कि वहाँ की जो गीली मिट्टी होती है वो उठा के उसमें लगा लेते हैं तो ब्लीडिंग चेक हो जाती है। अब आप देखेंगे कि ये ठीक है, ब्लीडिंग चेक हो जाती है, हाथ पे भी लगा लेते हैं, पैर में भी जहाँ भी इंजरी हुई वहाँ पे वो लगा लेते हैं। तो उस में होता क्या है कि जो खेतों की मिट्टी है और हल्की सी नमी रहती है, तो ये जो परिस्थिति है, ये जो सर्कमस्टेंसेस हैं, ये जो क्लाइमेट है, वो क्लास्ट्रिडियम टिटैनी बैक्टीरिया के लिए सबसे जो है वो फेवरेबल कंडीशन है। तो वो जो है अगर यहाँ पर इंजरी होने से जब वो, और ये जो बैक्टीरिया हैं ये इसी सॉयल में मिले हुए रहते हैं, इनके लिए भी वो बहुत ही फेवरेबल कंडीशन है वहाँ पे जहाँ पे वो रहता है मिट्टी में। तो वो जब इसको लगा लेते हैं तो क्या होता है कि कुछ समय के बाद जब ये इनका बैक्टीरिया का अपना एक्सपोजर होता है तो उस समय के बाद ये अपना जब इलनेस एक प्रोड्यूस होती है, एक एक्सपोजर से लेकर के इलनेस वाली पीरियड जो होती है, वो जो इनका इंक्यूबेशन पीरियड है, वो जब उसके कारण टिटैनस डिजीज उनको हो जाती है, रोग हो जाता है, तो उसके बाद जब उसकी डेथ होती है तब ये जो है कालांतर प्राणहरमर्म का रिजल्ट बनता है, तब हम इसे कालांतर प्राणहरमर्म मान सकते हैं। दूसरी कंडीशन ये है कि अगर इंजरी होती है और उस जगह पर जो वेसल्स हैं हमारे, जो ब्लड वेसल्स हैं, वहाँ पर अगर वो इंजर्ड होती हैं तो क्या है कि जो लॉस ऑफ ब्लड है, लॉस ऑफ ब्लड के कारण फिर वो हाइपोवोलेमिक शॉक में जाकर के पेशेंट की इमीडिएट डेथ हो जाती है। तो उस कंडीशन में अगर ब्लड लॉस के कारण अगर डेथ हो रही है तो हम उसे सद्य प्राणहर की सिचुएशन में मानेंगे, क्षिप्रमर्म को ही। और अगर ये बैक्टीरिया के इन्फेक्शन के कारण डेथ हो रही है तो हम उसको कालांतर प्राणहरण में कंसिडर करें। इसी तरह से इसके बाद में ये एक हो गया, बाकी डिटेल जो है आप लोग बुक में देख लीजिएगा, इसका जो बाकी रचना प्रकार से ये स्थायु मर्म माना गया है, तो ये सब डिटेल्स जो है आपको बुक में मिल जाएंगे। इसके बाद जो आता है तल हृदय मर्म, तो तल हृदय मर्म जो है इसमें जो है ये इसका जो ट्रोमेटिक इफेक्ट मर्माघात परिणाम बताया गया है, ये बताया गया पाद तल पे होता है सिचुएशन इसकी। और जैसे हमारे ये सुषुप्त संहिता के जो कमेंट्री किया है जिन घणेकर जी ने, तो इन्होंने क्या क्या इसके लिए लॉन्ग प्लांटर लिगामेंट को रिस्पॉन्सिबल माना है, कहा है कि ये स्ट्रक्चर एनाटॉमिकली ये स्ट्रक्चर है लॉन्ग प्लांटर लिगामेंट जो कि तल हृदय मर्म के लिए रिस्पॉन्सिबल है। और इसका जो मर्माघात परिणाम है वो ये है कि इसको वेदनाओं से मुक्ति होती है। तो ये जो है वेदनाओं से जब मुक्ति होती है तो तल हृदय मर्म में इसको जो है बहुत इसके एग्जांपल्स मिलते हैं, जैसे सेकेंड वर्ल्ड वार में हिटलर ने इस मर्म को यूज किया था एज ए वीपन। तो क्या है कि उसमें जो सोल्जर्स थे वो जाते थे और
बेयर फुटेड जाते थे, नंगे पैर जाते थे कि आवाज ना हो कि दूसरे अपोजिट पार्टी जो है उनको आइडेंटिफाई हो सके कि यहाँ से वो जा। तो जो पगडंडी वगैरह होती थी वहां पे उन्होंने ये लोहे की कीले वगैरह बिछा रखी थी और उसके ऊपर से घास डाल। तो वो जब दौड़ते हुए जाते थे अपना, तो वो किलनुमा जो स्ट्रक्चर्स थे जो कीले वगैरह उन लोगों ने वहाँ प्लांट कर रखे थे, उससे उनके पैर जो है पूरा डैमेज हो जाते थे, इंजरी हो जाती थी और वो पेन बहुत ही पेन होकर के उनकी डेथ होती थी और वो इस कंडीशन में नहीं होते थे कि वो लड़ सके। तो ये उसमें था। देन आफ्टर जो है इंद्रवस्ती मर्म है आपका। इंद्रवस्ती मर्म जो है ये कॉफ मसल्स जो है हमारे पैर में, लोअर लिम में जो कॉफ मसल्स हैं, गैस्ट्रोनेमियस सोलियस, तो इनको ये मांस मर्म कहा है। आचार्य सुश्रुत ने इसको मांस मर्म कहा है और इसके बारे में मर्माघात प्रणाम के बारे में ये कहा है कि ये रक्त क्षय से मुक्ति होती है। तो यहाँ पे रक्त क्षय से मुक्ति हो रही है तो एक कंडीशन ये होती है कि वहां पर वो कोई ब्लड वेसल रेस्पॉन्सिबल होनी चाहिए जिससे कि ब्लड लॉस हो, रक्त क्षय हो। लेकिन उन्होंने मांस मर्म कहा है कि ये मांस मर्म है, मस्कुलर टिश्यू वहां पे जो है, यानी कि ये जो गैस्ट्रोनेमियस सोलियस मसल्स हैं ये रिस्पॉन्सिबल होने चाहिए। तो अब आप ये सोचेंगे कि मास्कुलर टिश्यू जो ये मसल्स हैं इनमें अगर इंजरी होगी तो रक्त क्षय कैसे होगा। तो ये जो काफ मसल्स हैं हमारी, ये सेकेंडरी हार्ट भी हमारे कहा जाता है, ये सेकेंडरी हार्ट का भी काम करते हैं क्योंकि जो लोअर लिम को सप्लाई करने जा रहा है ब्लड, वो जब अगेंस्ट ग्रेविटेशनल फोर्स जब ऊपर आता है तो उसके लिए उसको एक्स्ट्रा प्रेशर की जरूरत होती है और ड्यूरिंग लोकोमोशन, ड्यूरिंग वॉक जब हम चलते हैं तो हमारी एक कॉफ मसल्स जो हैं ये कॉन्स्ट्रिक्ट होते हैं, फिर डायलेट होते हैं, फिर कॉन्स्ट्रिक्ट होते हैं, फिर डायलेट होते हैं। तो इनके अंदर से, इन मसल्स के अंदर से जो हमारे ये ग्रेट सैफनस वेन, स्मॉल सैफनस वेन यहाँ से जो पास, इनसे जो मेजर पार्ट ब्लड का जो है वो ऊपर हार्ट की तरफ जाता है, तो ये उसको जब जाता है और वो फिर उसको कंप्रेस करते हैं तो ये फिर ऊपर की तरफ जाता है क्योंकि इसमें वेन्स में वॉल्व्स होते हैं और वो अपोजिट डायरेक्शन में, यानी कि फिर से नीचे नीचे जाने डायरेक्शन में जाने के लिए उसको प्रिवेंट करते हैं और वॉल्व्स के थ्रू वॉल्व्स ओपन हो जाते हैं और ब्लड अपर ऊपर की तरफ जाता है। यूनिडायरेक्शनल फ्लो जो है ये फंक्शन होता है वॉल्व्स का। तो ये जो है, अब यहाँ पे है कि मस्कुलर टिश्यू जो है, एक तो वो कंडीशन है कि मस्कुलर टिश्यू डैमेज हो जाए, यानी ये मसल्स डैमेज हो जाए और कॉन्स्ट्रिक्ट ना हो, कॉन्स्ट्रिक्शन और डायलेशन का जो रोल है इनका वो ना हो पाए, वो ना हो पाए तो ब्लड पूरी मात्रा में जितना भी प्रॉपर वे में जो है ये फ्लो नहीं कर पाएगा, अगेंस्ट ग्रेविटेशन फोर्स ऊपर ट्रेवल नहीं कर पाएगा। तो एक तो कंडीशन ये होती है, लेकिन इससे क्या होता है, इससे डेथ नहीं होती। जो लिखा है कि डेथ रक्त क्षय से मृत्यु हो जाती है, वो नहीं होता, वो उसी कंडीशन में होगा जबकि ये जो सैफनस वेन्स करा है ये डैमेज हो, ये कटे। ये डैमेज होंगी तभी जो है रक्त क्षय से मृत्यु हो सकती है। तो ये जो है, अब यहाँ पर थोड़ा सा यही कंट्रोवर्सी है कि सुश्रुत ने मांस मर्म कहा है तो मस्कुलर टिश्यू में रक्त क्षय से और कोई कंडीशन अगर डेवलप होकर के मृत्यु हो जाए तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन वैसे ये है कि जब भी
ये सेफनस लेंस वगैरह है ये डैमेज होंगे तभी, और उस हिसाब से फिर यहाँ पर ये शिरा मर्व होना चाहिए, बांस की जगह शिरा मर्व होना चाहिए। इस पे अभी काम चल रहा है, अभी किसी निष्कर्ष पर नहीं पहुंचे हैं, लेकिन ऐसा मेरी मान्यता है कि ऐसा होना चाहिए। देन आफ्टर उर्वी मर्म को हम लेते हैं तो आणी मर्म जो है ये आर्म रीजन में आणी से ऊपर उर्वी मर्म सिचुएटेड होता है। अब उर्वी मर्म जो है यहाँ पर मर्म भी कहा गया है, इसको शिरा मर्म है, ये शिरा मर्म कहा गया है, और इसका जो मर्माघात परिणाम बताया गया है वो रक्त क्षय से शोष यानी कि एट्रोफी ऑफ आर्म फोर आर्म या लिम्ब, उन्होंने कहा है कि रक्त क्षय बाहुशोष या फिर शक्ति शोष, तो आर्म और फोर आर्म दोनों आ सकते हैं। तो ये जो है एक तो मर्म है और मर्म को वैसे भी प्रोटेक्ट करना चाहिए। एक जगह सुश्रुति ने कहा है अवैध शिराओं का जब वर्णन किया है उन्होंने तो इसको अवैध शिरा भी कहा है, तो अवैध तो है ही, मर्म है, प्रोटेक्शन करना चाहिए उरी से। लेकिन एक जगह इन्होंने ये भी कहा है कि जब शिरावेद की बात आती है, जब शिरावेद की बात आती है तो वहां पर गलगंड की चिकित्सा में पूर्वी शिरा का वेधन करने का भी प्रावधान बताया है। तो ये कुछ कंट्रोवर्सीज हैं, लेकिन इनमें जो है कि जब ये है कि शक्ति शोष और ये शक्ति शोष या बाहुशोष की बात आती है तो उस कंडीशन में ये है कि ये जो उर्वी मर्म है जब हम देखते हैं, आप यहाँ लोअर लिम्ब का एग्जांपल ले लीजिए, लोअर लिम्ब में भी उर्वी मर्म का जो फीमोरल ट्रायंगल है तो जो शीत है वहाँ पे उसके अंदर आपको जो है सबसे पहले वेन फिर आर्टरी और फिर नर्व मिलेगी आप। अगर हम शिरावेद कर रहे हैं, शिरावेद करने का बताया गया है उन्होंने, तो शिरावेद करने के लिए जब ये वेन है आर्टरी है और नर्व है तो यहाँ पर जब पंक्चर करते हैं शिरावेद के लिए तो उस कंडीशन में ये वेन पंक्चर होगी, वेन पंक्चर होना चाहिए, वेन बिल्कुल आसपास ही है ये स्ट्रक्चर्स, अगर वेन पंक्चर होती है तो ये शिरावेद का परिणाम जो है वो मिलता है, अदरवाइज अगर वो पंक्चर हो गई आर्टरी पंक्चर हो गई तो सीवियर ब्लड लॉस होने के कारण जो है शोष हो सकता है, शोष हो सकता है। तो ये सब चीज़ों को भी थोड़ा सा साथ में स्टडी कर लें तो ज़्यादा अच्छा रहता है। इसके बाद नेक्स्ट जो है वो विटप मर्म आता है लोअर लिम में, विटप मर्म। तो विटप मर्म जो है सुषुप्त ने इसको कहा है स्नायु मर्म आता है, स्नायु मर्म, और इसका जो मर्माघात परिणाम है जो ट्रॉमेटिक इफेक्ट है इसका वो कहा है कि नपुंसकता, अल्पशुक्रता, शंडता। तो ये जो है घणेकर जी ने इसके लिए इंग्वाइनल कैनाल जो होता है वंक्षण और वृषण के बीच में विटप का स्थान बताया गया है, तो वहाँ पर जो स्ट्रक्चर मिलता है वो ये इंग्वाइनल कैनाल मिलती है, और जो इसका मर्माघात परिणाम है जो हम देखते हैं कि ये
आपका जो अल्प शुक्रता क्षणता या नपुंसकता ये इसका रिजल्ट मिलता है। तो जब यहाँ पे इंजरी होती है तो ये यहाँ से क्या है कि मेल में स्पर्मेटिक कॉर्ड यहाँ से पास होता है इन्गुइनल कैनाल से स्पर्मेटिक कॉर्ड। तो ये जब स्पर्मेटिक कॉर्ड में जब वहाँ इंजरी होती है तो सपोज इंजरी उतनी सीवियर नहीं है, जब सीवियर नहीं है तो आप ये मान सकते हैं कि जो स्पर्मेटिक कॉर्ड है जहाँ से स्पर्म पास हो रहे हैं तो वो जो स्ट्रक्चर है वहाँ पर वो इन्फ्लेम्ड हो जाएगा, इन्फ्लेम्ड हो जाएगा। तो इन्फ्लेमेशन की कंडीशन में जो आउटर पार्ट है वो भी इन्फ्लेम्ड होगा और उसका जो इनर ल्यूमेन है वो भी इन्फ्लेम्ड होगा। तो जितने प्रॉपर जिस क्वांटिटी में वो पास होने चाहिए उसको उस क्वांटिटी पे नहीं नहीं हो पाएंगे क्योंकि ल्यूमेन कम हो जा गया रहेगा। देन उस कंडीशन में ये होगा कि अल्प शुक्रता की सिचुएशन क्रिएट होगी। अगर डैमेज 100% हो गया तो ये समझ लीजिए कि अल्प शुक्रता की क्षणता की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी कि जिसको एजियोस्पर्मिया कहते हैं, अल्प शुक्रता ओलिगोस्पर्मिया। तो बिल्कुल ही स्पर्म नहीं पास होंगे तो एजियोस्पर्मिया कंडीशन डेवलप हो जाएगी। तो इस तरह से ये इम्पोर्टेंस नपुंसकता डेवलप होती है। लेकिन यहाँ पे एक क्वेश्चन ये भी अराइज होता है कि जब ये जो है फीमेल में क्या होता है, फीमेल में किस तरह की इम्पोर्टेंस डेवलप होगी। विटंबर्ग तो फीमेल्स में भी है, सभी में है। तो ये है कि जब हम देखते हैं कि स्पर्मेटिक कॉर्ड से फीमेल्स में वहाँ से यूटरस का ब्रॉड लिगामेंट पास, राउंड लिगामेंट पास होता है। तो ये जो लिगामेंट जब पास होता है वहाँ से अगर वो डैमेज हो रहा है और लिगामेंट्स का फंक्शन क्या है, लिगामेंट्स का फंक्शन है कि वो अपने ऑर्गन्स को स्टेबल करके रखे, स्टेबल करके स्थिर करके रख के उसको बहुत ज़्यादा मूवमेंट नहीं होना चाहिए उसको। तो ये जब डैमेज हो जाएगा तो यूटरस की स्टेबिलिटी है, यूटरस की स्टेबिलिटी पे भी इफेक्ट पड़ेगा। और जब यूटरस अनस्टेबल होगा तो कंसेप्शन होने के बावजूद मिसकैरेज हो जाएगा, तो भी वो एक तरह की इम्पोर्टेंसी ही डेवलप, उसको भी जब बार बार मिसकैरेज हो रहा है तो एक तरह से इम्पोर्टेंसी ही कहा जाएगा। ठीक है, इसके बाद हम आते हैं ये शिरोगत पर्व। शिरोगत पर्व में जब हम आ रहे हैं तो इसमें क्या है कि सबसे पहले अधिपति मर्म है, अधिपति मर्म के बारे में सुषुप्त ने कहा है कि यह संधि मर्म है, संधि मर्म है। और जो साइट पर उन्होंने बताई है उस जगह हम देखें तो जो लैम्डा वाला पार्ट है उससे थोड़ा सा ऊपर जब हम आते हैं तो वहां पे सूचर्स मिलते हैं, दोनों पैराइटल बोन्स जो हैं उनका संधि होता है। तो वो लेकिन यहाँ पर ये जो है बोन्स के आर्टिकुलेशन की बात नहीं कर रहे हैं। सुषुप्त ने कहा है कि संधि मर्म है लेकिन ये शिराओं का सन्निपात है, शिराओं जो वहाँ पर सिरानाल हैं, साइनोसिस हैं,
उनका जो है ये संधि होती है, उनकी संधि होती है, साइनोसिस की संधि होती है, यहाँ पे शिरा नाल है उनको जो है वो उनकी ये संधि बनती है, इसलिए संधि बनता है। और ये जो वहाँ पर कॉन्फ्लुएंस ऑफ साइनोसिस होते हैं उनको गणेकर जी ने बताया कि ये वहाँ पर जो है कॉन्फ्लुएंस ऑफ साइनोसिस जो है वो इसके लिए आधिपत्य मर्म के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। और इस मर्म की एक और खासियत है कि इसके सरफेस एनाटॉमी भी एक तरह से बता दी, बताया उन्होंने कि रोमा वर्तो, यानी कि जहां पर बालों का सर में जो बालों का आवर्त है वहां पर ये मर्म सिचुएटेड होता है, इसके लिए अभ्यंतर तक जो बालों का आवर्त है उसके आभ्यंतर नीचे अंदर की तरफ ये। इसमें कुछ आचार्यों का ये भी मत है कि जो यहाँ से पेराइटल इमिशरी वेन्स पास होते हैं, जो पेराइटल फोरामेन है वहाँ पर, तो पेराइटल फोरामेन दो होते हैं, तो इनसे पेराइटल इमिशरी वेन्स निकलते हैं और उनसे जो है ये होता है, ये पेराइटल इमिशरी वेन्स को रिस्पॉन्सिबल मानते हैं इसके लिए। और एक स्टडी में ये भी देखा गया है कि जो बालों का आवर्त होता है ये क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज, तो ये भी बहुत इम्पोर्टेंट फैक्टर है कि अगर सर्जरी वगैरह के ड्यूरिंग जो है, क्योंकि ये जो क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज होता है तो इनका जो आर्टिकुलेशन, इनका जो संधि बनती है साइनोसिस की, तो उनका डायरेक्शन भी अंदर वो क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज देखा गया है। तो ये जो है सरफेस एनाटॉमी के, ये भी जो है ड्यूरिंग सर्जरी एक हेल्प करता है। इसका नेक्स्ट इसका हम लेते हैं शंख मर्म। तो शंख मर्म जो टेंपल रीजन है अपना, टेंपल रीजन वो है शंख के लिए रिस्पॉन्सिबल माना गया है। इसके लिए भी जो है इसको अस्थि मर्म के अंतर्गत लिया है, सुषुप्त में अस्थि मर्म कहा है। तो ये है कि अब यहाँ पर जो इंजरी होती है, जो स्ट्रक्चर रिस्पॉन्सिबल माना गया है इस जगह पर इंजरी होने से, तो वो माना गया है कि इंजरी तो इस जगह पर जरूर है, लेकिन जो कॉज ऑफ डेथ है वो वेसल है। अब इसके जब इंटीरियर स्कल के इंटीरियर की स्टडी करते हैं तो ये जो टेंपल रीजन है, टेंपल रीजन के जस्ट बैक में जो मिडिल मेनिंजियल आर्टरी है, मिडिल मेनिंजियल आर्टरी है, तो उसका जो इम्प्रेशंस हैं वो बने हुए हैं आप देखेंगे, तो उन्हीं इम्प्रेशंस में से पास होकर के मिडिल मेनिंजियल आर्टरी जाती है। और इस साइड पे टेंपल रीजन पे जो इस आपके वो हुए हैं केसेस, इस तरह में जो आघात हुआ है इस रीजन पे, उसमें देखे होंगे आपने, नाम सुना होगा, ये पहले एक क्रिकेटर हुआ करते थे नॉरी कॉन्ट्रैक्टर, तो वेस्ट इंडीज में उनको इसी टेंपल रीजन में इंजरी हुई थी, माउसर लगा, तो वो जो है वहीं पिच पे ही गिर गए और उनको स्ट्रेचर पे लाया गया। दूसरा आपने नाम सुना होगा, अभी कुछ बहुत दिन नहीं हुए हैं, करीब 20 साल के आसपास का, 15-20 साल के पास का हिस्ट्री है, रमन लांबा एक क्रिकेटर हुआ करते थे, उनको ये ईडन गार्डन में इसी साइड पर लगी थी और उनकी भी डेथ हो गई। तो ये जनरली देखा गया है कि और भी केसेस हैं जिनमें टेंपल रीजन में इंजरी होने से
कॉज ऑफ डेथ जो है वो ये जो मिडिल मेनिंजियल आर्टरी के रप्चर होने से होती है। और ये फैक्ट भी जान पड़ता है क्योंकि जब फोर्स आता है तो वो खैर वो बात की बात है, जाने दीजिए। तो इसमें जो है आपका शिरामर्म, ये अस्थि मर्म है, इसको शिरामर्म होना चाहिए यहाँ पर। और यह फिर एक रीज़न है, उसको भी मान सकते हैं कि जब यहाँ पे इम्पैक्ट होता है और इम्पैक्ट होने के बाद जो फोर्स के साथ जो बोन है टेम्पल रीजन ब्रेक होता है, ब्रेक होने के बाद जाहिर सी बात है कि वो फोर्स के साथ इंटरनल प्रेशर बनाएगा और जब ये दो पार्ट में बटेगा और उसके बाद फिर से जब वो नॉर्मल पोजीशन में बोन आएगी तो वो मिडिल मेनिंजियल आर्टरी जो उस इम्प्रेशन के अंदर से पास हो रही है तो वहाँ से वो डैमेज होगी। तो ये देन आफ्टर एक मर्म आता है विधुर मर्म। विधुर मर्म जो है इसकी सिचुएशन कान के पीछे और नीचे ये बताई गई है। सुषुप्त है मर्म, सुषुप्त ने इसको जो है स्नायु मर्म बताया है, जबकि अष्टांग हृदय ने वाग्भट जी ने जो अपना धमनी मर्म का ग्रुप बनाया है नौ मर्मों का, तो उसमें विधुर मर्म को इंक्लूड किया है एज ए धमनी मर्म। तो ये स्नायु मर्म सुषुप्त के अकॉर्डिंग और वाग्भट के अकॉर्डिंग धमनी मर्म। तो यहाँ पर ये सिचुएशन है, इसमें मेरा मानना है कि जो एक घणेकर जी हैं, घणेकर जी ने कमेंट्री लिखी है सुषुप्त के, उनके अकॉर्डिंग जो है इन्होंने पोस्टीरियर ऑरिकुलर आर्टरी को रिस्पॉन्सिबल माना है विधुर मर्म के लिए, कि पोस्टीरियर ऑरिकुलर आर्टरी पे जब इंजरी होती है तो इसमें ये उसका मर्माघात परिणाम मिलता है। तो उसमें उन्होंने क्या कहा, मर्माघात परिणाम क्या है इसका, बधिरता, डिफनेस, बधिरता हो जाती है, हेयरिंग लॉस होता है। तो अब पोस्टीरियर ऑरिकुलर आर्टरी जो है वो पास होती है यहीं से, पोस्टीरियर ऑरिकुलर आर्टरी जो साइड बताया है कि कान के पीछे और नीचे साइड से ये पास होती है। तो पोस्टीरियर ऑरिकुलर आर्टरी एक्सटर्नल कैरोटिड आर्टरी की ब्रांच होती है। तो ये जो है नाम से इसके मालूम पोस्टीरियर ऑरिकुलर आर्टरी, तो ये जो हमारा एक्सटर्नल ईयर का जो पिन्ना वाला ऑरिकल वाला पार्ट है उस पार्ट को ये पोस्टीरियर ऑरिकुलर आर्टरी सप्लाई करती है। और इस पार्ट में इंजरी होने से हम इसको ये नहीं मान सकते हैं कि हियरिंग लॉस होगा, हालांकि होगा, इनका भी अपना थोड़ा बहुत हो सकता है क्योंकि इनका भी अपना एक तो जो इम्पोर्टेंस है वो ये है कि साउंड वेव्स आके यहाँ पे टकराते हैं फिर एक्सटर्नल अकॉस्टिक मीटर्स के थ्रू टिम्पैनिक मेम्ब्रेन तक रन करते हैं, तो हो सकता है। लेकिन इसमें जो साइंटिफिक चीज़ है वो ये कि आर्टिकल जो एनाटोमिकली है कि आर्टिकल वाले पार्ट को ये सप्लाई करते हैं, तो इनसे हेयरिंग लॉस का उतना इफेक्ट नहीं बनता। दूसरी चीज क्या है कि जो वाग्भट जी ने कहा कि ये जो है धमनी मर्म है, तो उस हिसाब से ये पोस्टीरियर ऑरिकुलर आर्टरी को फिर भी हम मान सकते हैं काफी हद तक। लेकिन मेरा मानना है कि ये जो स्टडी है सुश्रुत की स्टडी जो है ट्रॉमेटोलॉजी पर बेस्ड है,
आघाता विज्ञान पर आधारित है। तो वैसे भी हम जब देखते हैं बहुत एग्जाम्पल सुनने में आते हैं, पेपर में पढ़ने को मिलता है कि टीचर ने बच्चे को थप्पड़ मार दिया और उसका उसको सुनाई देना बंद हो गया, हियरिंग लॉस हो गया उसका। तो उस कंडीशन में होता क्या है कि उसका टिम्पेनिक मेम्ब्रेन रप्चर हो जाता है, और टिम्पेनिक मेम्ब्रेन को अगर हम लेते हैं तो सुषुप्त के अकॉर्डिंग वो स्ट्रक्चर मुझे उस बेस पे कि ये स्नायुमर है वो ज्यादा परफेक्ट नजर आता है, ज्यादा सुटेबल लगता है, क्योंकि वो फाइब्रस स्ट्रक्चर है। वो स्नायुमर के लिए वो स्ट्रक्चर जो हमें ज्यादा इम्पोर्टेंट महसूस होता है, क्योंकि उसमें जब रप्चर हो जाता है तो हियरिंग लॉस, इमीडिएट हियरिंग लॉस हो जाता है इमीडिएट। और भी परफोरेशन के केसेस हैं, उनमें जो है इसमें परफोरेशन कारण जो है टिम्पेनिक मेम्ब्रेन में होल हो जाता है, होल हो जाता है तो होल हो जाता है तो आजकल उसके लिए टिम्पेनोप्लास्टी करते हैं। टिम्पेनोप्लास्टी करते हैं क्या, एक पैच उस पर जो है उसके सर्कमफेरेंस पे एक पैच चिपका देते हैं, जैसे कपड़ा कोई कहीं से फट जाता है और उस पर पैबंद लगा दिया जाता है, तो वो तो उसी तरह से टिम्पेनिक मेम्ब्रेन में उस पार्ट में जहाँ पर बोले एक पैच लगा दिया उसके सराउंडिंग में सर्कमफेरेंस पे, तो इमीडिएट हियरिंग लॉस खत्म हो जाता है और हियरिंग प्रॉपर हो जाती है उसकी। तो अकॉर्डिंग टू सुरक्षित मुझे ये फिनोमेना ज्यादा सुटेबल लगता है। दूसरी चीज, जब धमनी मर्म की बात करते हैं अकॉर्डिंग टू वाक भट्ट, तो जब धमनी मर्म की बात करते हैं तो धमनी मर्म यहाँ पर एक्सटर्नल कैरोटिड आर्टरी की ब्रांच है डीप ऑरिकुलर आर्टरी, इसकी जो एक्सटर्नल कैरोटिड से मैक्सिलरी आर्टरी ड्राइव और मैक्सिलरी से डीप ऑरिकुलर आर्टरी। तो डीप ऑरिकुलर आर्टरी जो सप्लाई करती है वो एक्सटर्नल एकॉस्टिक मिएटस का जो इंटरनल पार्ट है उसको सप्लाई करती है, और जो क्यूटिकुलर लेयर ऑफ टिम्पेनिक मेम्ब्रेन, इसके भी तीन लेयर्स होते हैं, क्यूटिकुलर, फाइब्रस और म्यूकस। तो क्यूटिकुलर लेयर को ये सप्लाई करती है। तो ये जब अगर इस पे इंजरी होती है और ये जो है इसका जो साइट है, इसका जो साइट है वो जैसे सुषुप्त ने बताया था, ये बताया कि कान के पीछे और नीचे विधुर मर्म का स्थान है, तो इसकी जो साइट है ये डीप ऑरिकुलर आर्टरी जो है, ये टिम्पेनिक मेम्ब्रेन का जो पेरिफेरी है वहाँ से ये पूरा सराउंडिंग लेती है और उसका सप्लाई करती है। तो ये जो है अगर हम देखें तो इसका भी जो ओरिजिन है ये पीछे से ही, हालांकि ये जा आगे से रही है लेकिन जो उसका पेरिफेरी में जब हो रही है तो वो पेरिफेरी में, और इसके बॉटम में जो पेरिफेरी का जो सराउंडिंग से इसमें से ही वो रप्चर हो रही है, डैमेज हो रही है, तब ये इफेक्ट जो है आएगा और ये न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी के कारण जो है इसमें एट्रोफी डेवलप होगी टिम्पेनिक मेम्ब्रेन में और हियरिंग लॉस होगा। तो इस तरह से अगर हम देखें तो ये सुश्रुत भी अपनी जगह पर सही है और वाघभट जी भी अपनी जगह सही है, उनकी जो स्टडी थी ट्रॉमेटोलॉजी बेस थी, उनकी जो है न्यूट्रिशनल बेसिस पे जो भी है। ठीक है, नेक्स्ट आता है ये क्रकाटिका मर्म। क्रकाटिका मर्म जो है ये शिर और ग्रीवा इसके जंक्शन पर सिचुएटेड होता है, संधि मर्म है और संख्या में दो होते हैं। तो ये जो है
आपने ऑक्सीपिटल बोन में भी दो कंडाइल्स देखे होंगे, ऑक्सीपिटल कंडाइल्स, ये जो है एटलस वर्टिब्रा के साथ आर्टिकुलेट करते हैं। तो ये जो है एटलांटो ऑक्सीपिटल जॉइंट जो है ये, इसको हम प्रकार्टिका मार्ग के लिए रिस्पॉन्सिबल मानते हैं। और वही जब इसमें इंजरी हो जाती है, जब इसको इंजरी होगी तो फिर ये इसका ट्रॉमेटिक रिजल्ट है, ये सिर हिलता रहता है। जैसे ओल्ड एज में लोगों को देखा होगा कि सिर हिलता है, हिलने लगता है, स्टेबल नहीं रहता है। तो वो है कि ओल्ड एज में भी और इंजरी में, दोनों में, अगर ओल्ड एज में भी जो लिगामेंट्स हैं वो उतने कहना चाहिए पावरफुल नहीं हो पाते हैं, रह पाते हैं, तो इस वजह से थोड़ा सा लूज हो जाते हैं, तो इस वजह से उनका सर हिलता रहता है। और या फिर इंजरी होने के कारण जो है सिर हिलता रहता है। उसके बाद आ जाते हैं ये जो वक्ष प्रदेश है, इसमें जो कालांतर प्रणहर मेनली यहीं पे हैं, तो अपलाप है, आप स्तंभ है, स्तन रोहित है, स्तन मूल है। तो ये मर्म जो है कालांतर प्रणहर मर्म है उसको, तो इनमें जैसे ये आप स्तंभ मर्म है, तो आप स्तंभ मर्म के बारे में कहा कि वायु का वहन होता है, और वायु का वहन होता है इसका जो है मर्माघात परिणाम जो है शिरा मर्म बताया गया है, और मर्माघात परिणाम इसका जो है वो ये बताया गया है कि पोस्ट में वायु भरकर मृत्यु हो जाती है। तो ये सब थोड़ा थोड़ा कंडीशंस हैं। जैसे ये है कि जैसे इसके लिए जो गणेकर जी ने जो कहा है कि स्ट्रक्चर रिस्पॉन्सिबल है, उन्होंने कहा है कि वात का वहन करना यानी कि ब्रोंकस। तो ब्रोंकस जो है वो शिरा नहीं माना जाएगा, जा सकता है। ब्रोंकस को राइट और लेफ्ट ब्रोंकस को हम सिरा नहीं मान सकते, क्योंकि कार्टिलेजिनस स्ट्रक्चर है, ठीक है, उसको सिरा नहीं मान सकते, वेस्कुलर टिश्यू नहीं है वहां पर। तो इसलिए जब और स्टडीज में देखा गया है कि, और ये क्या है, वात पूर्ण कोष्ठता यानी कि न्यूमोथोरेसिक कंडीशन, न्यूमोथोरेसिक कंडीशन। तो और जो स्टडीज हुई हैं उनमें ये देखा गया है कि ये जो राइट और लेफ्ट ब्रोंकस हैं इनके जस्ट बैक से वेगस नर्व पास होती है, और वेगस नर्व पास होकर के लंग्स वगैरह में इंटर करती है, जो सप्लाई करती है। तो ये जब अगर वहां पर हम, जहाँ पर राइट और लेफ्ट ब्रोंकस है उसको हम, उसके पीछे जो वेगस नर्व है, कि वेगस नर्व में जब भी जब इंजरी होती है, वेगस नर्व की जब इंजरी होती है, तो उसको हम वातवा शिरा के अंतर्गत ले सकते हैं, उसको शिरा मान सकते हैं वेगस नर्व। तो वेगस नर्व पे जब इंजरी होती है तभी भी ये वातपूर्ण कोष्ठता या न्यूमोथोरेसिक कंडीशन डेवलप होती है। इसके रेफरेंसेस हैं। तो यहाँ पर ये इसी तरह और भी है। अब ये देखा गया है कि जैसे ये आप आते हैं नीचे गुदमर्म, गुदमर्म को भी आचार्य वाग्भट ने धमनी मर्म के अंतर्गत लिया है, और सुश्रुत ने इसको मांस मर्म के अंतर्गत लिया है। तो ये है कि मांस मर्म है अकॉर्डिंग टू सुश्रुत, तो इस वहां पर स्फिंक्टर मसल्स होते हैं, स्फिंक्टर मसल्स होते हैं। अगर वो
होल्ड करके रखती हैं उसको, फेकल मैटर को, और टाइम टू टाइम पास होता है, स्फिंक्टर मसल्स डायलेट होते हैं, तो उस कंडीशन में स्फिंक्टर मसल्स को माना जा सकता है। अब क्या है कि जो स्फिंक्टर मसल्स हैं तो उनको अगर मानते हैं तो ये जो है एक तरह से जो मल की रक्षा दोष, ये भी कहा गया है कि दोष धातु मल मूलम ही शरीर है, तो मल भी उतने ही इम्पोर्टेंट है शरीर के लिए जितने की दूसरे चीजें। दोष यानी कि वात पित्त कफ जितना जरूरी है और धातुएं जितनी जरूरी है उतना ही मल भी आवश्यक है शरीर के लिए। और एक रेफरेंस और मिलता है कि राजयक्ष्मा, जो राजयक्ष्मा ट्यूबर, उसमें तो ये कहा भी गया है कि मल की रक्षा करने का प्रावधान, मल की रक्षा करनी चाहिए। तो ये हुआ आपका अकॉर्डिंग टू शुश्रुत जैसे बोलते हैं। अब वाग्भट जी का जो है बोलते हैं कि ये आपका धमनी मर्म है, तो धमनी मर्म, अब जो मर्म है जो सुश्रुत ने कहा ट्रॉमेटोलॉजी बेस पे, तो यानी कि स्फिंक्टर मसल्स, अगर जैसे हम ये कोई प्रोसीजर करते हैं तो उसमें भी कट नहीं होना चाहिए, उसकी रक्षा करनी चाहिए, आघात नहीं होना चाहिए स्फिंक्टर मसल्स पे। जैसे कभी कभी केसेस में ये होता है कि जो फिशर के केसेस होते हैं उनमें स्फिंक्टर मसल को कट करता है। अब ये जो धमनी मर्म की बात है, यहाँ पर ये तो है कट नहीं होना चाहिए, और इनका जो व्यू है वाग्भट जी का वो ये है कि यहाँ पर जो एनल कैनाल है, एनल कैनाल में जो ब्लड सप्लाई है, सुपीरियर रेक्टल आर्टरी और इंफीरियर रेक्टल आर्टरी और इनके वेंस जो हैं, तो ये एंड आर्टरीज हैं, ये एंड आर्टरीज हैं, और इनके जो रेडिकल्स हैं, इनके रेडिकल्स जो हैं 3 o'clock पोजीशन, 7 o'clock पोजीशन और 11 o'clock पोजीशन पे ही मिलते हैं, बहुत ज़्यादा होते हैं इन जगहों पे, इन पोजीशंस पे सबसे ज़्यादा रेडिकल्स होते हैं इनके। और इसी कारण से यहाँ से जब जो पाइल्स के केसेस में देखा गया कि पाइल्स का काज ही है कि बहुत देर तक जो लोग बैठे रहते हैं एक, और तो ये क्या है कि ये जो है इनके जो एंड आर्टरीज हैं ये अपने एंड पॉइंट पे ये डायलेट हो जाते हैं, तो ये डायलेट हो जाते हैं तो वही जो है ये पाइल्स के जो मस्से होते हैं उनमें कन्वर्ट हो करके, और ये जब एक क्रिटिकल पोजीशन जब आती है बाद में तो ये जब हार्ड स्टूल पास होता है तो उसके साथ साथ ये जो है रबिंग के कारण ये जो है वो स्टूल ब्लड आता है इन्हीं जगहों से, 3 o'clock, 7 o'clock और 11 o'clock पोजीशन से ये ब्लीडिंग होती है। तो ये इसीलिए इसको पाइल्स को महारोग भी कहा गया है, तो महारोग भी है ये। तो ये जब है तो ये उस पॉइंट ऑफ व्यू से हम इनको जो है ब्लड लॉस होकर के, तो लेकिन ये भी है एक बात कि जब हम इनको बोलते हैं कि सद्या प्राणहर मर्म, बुध जो है वो सद्या प्राणहर मर्म, तो सद्या प्राणहर मर्म यानी कि 0 to 7 days के अंतर्गत डेथ हो जानी चाहिए, तो वो तभी है जबकि स्फिंक्टर मसल्स कट हो जाए, तो उस कंडीशन में स्टूल जो है होल्ड नहीं होगा और उसकी रक्षा नहीं हो पाएगी।
और दूसरी चीज क्या है कि ये जो है आपका वेसल्स आर्टरीज की जो है, तो इनमें क्या है कि ब्लड लॉस होगा लेकिन पेशेंट जो है सरवाइव करता है और काफी लंबे समय तक सरवाइव करता है। तो इसमें वो इफेक्ट जो है सद्य प्राण का वो नहीं मिलेगा, वो तभी मिलेगा जबकि इंजरी के साथ साथ इंजरी इतनी वो हो, डीप हो, जबकि ये जो है ये वेसल्स जो है एंड आर्टरीज जो है सुपीरियर और इंफीरियर रेक्टल आर्टरीज और वेन्स, ये जब डैमेज होंगे तब इमीडिएट डेथ होने का चांस है, रिजल्ट मिलेगा उसका। तो ये कुछ थे, जैसे एक है आपका सिर में फण मर्म को ले लीजिए, फण, तो फण मर्म जो है इसको नासामूल में कहा गया है। अब वहां पर इसका जो मर्माघात परिणाम है शिरा मर्म कहा गया है इसको, शिरा मर्म। अब यहाँ पर जो मर्माघात परिणाम है उसमें कहा गया है गंध ज्ञान का नाश हो जाता है, लॉस ऑफ स्मेल। तो ये है कि जब वहां पर इंजरी होती है तो वहां पर उस नासामूल में, तो ये जो है वहां पर एक क्राइबरी फॉर्म प्लेट होती है, क्राइबरी फॉर्म प्लेट। तो क्राइबरी फॉर्म प्लेट में उसको नाम से ही है कि उसमें छोटे छोटे छेद बहुत पोर्स होते हैं, छिद्र होते हैं, तो उस छिद्र से, और ये जो लॉस ऑफ स्मेल रिजल्ट बताया गया है ये सेंसरी है, सेंस से रिलेटेड है। तो इसलिए वहां पर वही एक ऐसा स्ट्रक्चर है प्राइमरी फॉर्म प्लेट जहां से ऑल फैक्ट्री फाइबर्स जो हैं, ऑल फैक्ट्री नर्व फाइबर्स जो हैं वहां से उस पोर्स से पास होते हैं। तो वो जब पास होकर अंदर जाते हैं तो जब प्राइमरी फॉर्म प्लेट डैमेज होती है तो वो जो सीव लाइक स्ट्रक्चर हैं वो डैमेज होते हैं, उनके डैमेज होने से ये नर्व फाइबर्स भी डैमेज होते हैं जिससे कि लॉस ऑफ स्मेल का रिजल्ट मिलता है। इसमें बहुत सी चीजें ऐसी हैं जो कि अभी कंट्रोवर्सी लगती हैं, लेकिन कुछ काम किया गया है जिससे ये लगता है कि जैसे विदुर मर्म का है और ये बुध मर्म का है, तो ये है कि ये इनसे ये है कि ना वाघवट जी भी सही है, शिशु जी भी सही है अपनी जगह, हम अगर किसी चीज को एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे हैं तो वो हमारी कमी है, हमारे स्टडी की कमी है, शास्त्र की कमी नहीं है और आचार्यों की कमी नहीं है, ये हमारी कमी हो सकती है। ठीक है, तो इसी के साथ आज का लेक्चर एक समाप्त हो रहा है। किसी को कुछ क्वेश्चन पूछना है? सर थैंक यू, आज मैं थोड़ा सा, हाँ नमस्कार सर, एक्चुअली आज प्रिंसिपल सर के साथ एक सीरीज की तैयारी कर रही थी तो मैंने इसलिए मेरे कलीग को बोला था सर को ज्वाइन करा ले। अच्छा अच्छा, बच्चों के लिए हम लोग ऐसे कुछ कुछ सीरीज और कुछ और। हाँ हेलो, मेरी आवाज आ रही है? हाँ आ रही है फिर। हाँ कुछ पूछना है बेटा आप लोगों को सर से किसी मर्म के बारे में? अच्छा म्यूट किया हुआ है, ओहो मैं करती हूँ लोगों को अनम्यूट। हो गए तुम लोग? एक्चुअली होस्ट वो देवेन है ना? अच्छा अच्छा, हाँ तो वो अनम्यूट वही कर पाएगा बच्चों को। नो मैम अनम्यूट है हम लोग है। चलो कुछ पूछना है बेटा किसी में?
हाँ किसी मर्म के बारे में पूछना है सर से बेटा? हाँ या ना तो बोलो, एकदम चुप हो जाते हो। अधिपति का जो सर ने वर्णन किया है ना, दैट इज वेरी गुड। मतलब मैंने खुद पहली बार ऐसा वाला सुना, अधिपति मर्म। सर एक्चुअली इन लोगों का ये टॉपिक हुआ नहीं है ना मर्म अभी, तो वो पहली बार आज सुने हैं, तो वो शायद क्वेश्चन पूछने में अभी उतना वो नहीं हो पाएंगे। त्रिमर्म में सर फुफ्फुस को भी माना गया था ना, ऐसा कहीं मैंने किसी बुक में पढ़ा है, मुझे याद नहीं आ रहा। अब मेरे को तो याद नहीं है, मैं आज सुबह वही बुक ढूंढ रही थी, हम अब किसी बुक में है कि पता नहीं किसने मतलब वस्ती की जगह फुफ्फुस को भी त्रिमर्म में रखा गया है, ऐसा है क्या कहीं? नहीं मेरी नॉलेज नहीं है। नहीं है, पता नहीं मैंने अब कौन सी बुक पढ़ी है, लाइब्रेरी से एक दो बुक्स ले आई थी उसमें हाँ। सबका अपना अपना वो रहता है ना। मतलब ये किसी के जो कमेंट्री वगैरह में हो सकता है? हाँ कमेंट्री में, आचार्यों में नहीं, कमेंट्री में ही किसी में मैंने पढ़ा है कि फुफ्फुस को माना है। ठीक है सर, है ना? ठीक। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू। देवेन? यस मैम। राहुल को ज्वाइन कराना है? मैम राहुल अभी तो आए नहीं है, और दूसरा वो उनकी शायद मीटिंग पोस्टपोन्ड हो गई है, उनके जो होस्ट थे तो सॉरी उनके जो गेस्ट थे वो 4:30 पे अवेलेबल हो पाएंगे, तो फिर अपन लीव करें। आप लोग लीव कर जाइए, मैं एक बार सर से बात करता हूँ कि क्या वो 4:30 पे रीस्टार्ट करा पाएंगे, तो फिर मैं इसको एंड कर दूंगा सेशन को, तो खत्म हो जाएगा, और अगर नहीं वो कर पाएंगे, कुछ प्रॉब्लम होगी, तो फिर मैं ज्वाइन रहूंगा और राहुल को शुक्र करके चले जाऊंगा। ठीक है चल ओके, थैंक यू देवेन, गुड डे। गुड डे। बच्चों आप लोग सब लीव कर जाओ रूम से।
हेलो, कितने बच्चे अभी हैं यहाँ पर? हेलो, आ रहा हेलो, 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 हाँ राहुल, हेलो, हाँ राहुल, आवाज आ रही है मेरी? हाँ बोल रहा हूँ, बताइए। मैं लीव कर रहा हूँ है ना तुम्हें होस्ट बना के। हाँ ठीक है, ये लाइव इसका कैसे बंद होगा सर? हेलो, इसका ये लाइव तो यहीं से बंद हो जाएगा, चाहोगे तो तुम। मैं बंद तो आप, हाँ मतलब ये लाइव और यूट्यूब एक डेढ़ घंटे तक खाली चलता रहेगा, मतलब इसलिए बोल रहा हूँ। ठीक है, क्योंकि 4:30 से है लेक्चर मेरा। हाँ वो मैंने ग्रुप पे पढ़ा था इसलिए मैंने बोला कि आप ये लाइव ऑफ कर दीजिए, रिकॉर्डिंग में ऑन कर लूंगा, मैंने बात कर दिया बाद में। मेरे को समझ नहीं आ रहा है कैसे रुकेगा। अच्छा नहीं, फिर इसमें ये होता है ना सर कि वो अच्छा स्टॉप लाइव स्ट्रीम दिस मीटिंग इज लाइव ऑन कर दो स्टॉप क्या? हाँ अगर आपके पास आ रहा है तो आप कर दीजिए।